اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم انشاءاللہ سورۃ الحجرات سے آغاز کریں گے مدنی سورت ہے 26 پارے میں 26 چیپٹر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ تم نہ آگے بڑھو اللہ سے اور اس کے رسول سے واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈر جاؤ ان اللہ سمیع علیم بے شک اللہ سننے والے جاننے والے اللہ سے آگے بڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن اور سنت سے آگے نہ بڑھو جو چیز قرآن اور سنت میں جس طرح بتا دی گئی ہے اسی پر عمل کرو اس میں اپنی طرف سے کوئی اضافے یا کمیاں نہ کرو یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا ترفعوا اصواتکم اپنی آوازوں کو اونچا نہ کرو فوق صوت النبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے ولا تجہروا له بالقول اور نہ آپ زور سے اس کے سامنے گفتگو کرو کجہر بعضکم لبعض جیسے کہ تم اونچی آواز میں ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتے ہو ان تحبط اعمالهم کہیں تمہارے اعمال ضائع نہ ہو جائیں ان تحبط اعمالکم کہ کہیں تمہارے اعمال ضائع نہ ہو جائیں اس بے ادبی کی وجہ سے وانتم لا تشعرون اور تمہیں اس بات کا شعور ہی نہ ہو یعنی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب اور اخلاق کا لحاظ نہیں کرنا کرتا تو ایسے بندے کے بارے میں اندیشہ ہے کہ اس کی ساری نیکی اللہ ضائع کر دے ان الذین بے شک وہ لوگ یغضون اصواتهم جو اپنی آوازوں کو کم رکھتے ہیں عند رسول اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے تقوی کے لیے آزما لیا یعنی اللہ نے ان کے دلوں کو آزما لیا اور جانچ لیا کہ ان کے دلوں میں اللہ کا خوف اور تقوی موجود ہے لہم مغفرۃ و اجر عظیم ان کے لیے بخشش ہے اور بہت بڑا اجر ہے ان الذین ینادونک بے شک وہ لوگ جو آپ کو پکارتے ہیں من وراء الحجرات آپ کے حجروں کے باہر سے اکثرهم لا يعقلون اکثر ان میں عقل نہیں رکھتے دیہاتی لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بلایا کرتے آپ اپنے گھر میں اپنے حجرے میں تشریف فرما ہوتے تو باہر سے آوازیں لگانا شروع کر دیتے کہ اے محمد باہر آؤ ہماری بات سنو بے ادبی کے انداز سے تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو ناپسند کیا کہ یہ ادب کے خلاف ہے آپ دروازہ کھٹکھٹائیں دروازہ کھٹکھٹانے کے بعد اجازت لیں اور اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وقت ہوا تو وہ آ جائیں گے آپ کے پاس ولو انہم صبروا اور اگر وہ صبر کر لیتے حتیٰ تخرج الیہم یہاں تک کہ آپ ان کے پاس خود چل کے آ جاتے نکل آتے لکان خیر لہم یہ ان کے لیے زیادہ بہتر تھا واللہ غفور الرحیم اللہ بخشنے والے رحم کرنے والے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو ان جاءکم فاسق اگر تمہارے پاس کوئی فاسق آدمی کوئی گناہگار آدمی بنبئین کوئی خبر لے کے آئے فتبینوا تم اس کی تحقیق کر لیا کرو ان تصیبوا قوما بجہالہ کہ کہیں تم کسی قوم کو نقصان نہ پہنچا دو جہالت کی بنیاد پر یعنی بغیر تحقیق کے کوئی خبر سننے کے بعد کوئی ایسا عمل کر بیٹھو جس کی وجہ سے کسی کو نقصان ہو جائے فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین تو تم پھر اس کے بعد کیا ہو جاؤ گے اس کے اوپر نادم ہو جاؤ گے ظاہر ہے تمہیں ندامت برداشت کرنی پڑے گی جو تم نے عمل کیا ہوگا اس پہ تم نادم ہو گے پھر واعلموا اور جان لو ان فیکم رسول اللہ کہ تمہارے درمیان اللہ کا رسول ہے لو یطیعکم فی کثیر اگر وہ تمہاری باتیں مانے اس میں اکثر میں سے یعنی لو یطیعکم فی کثیر من الامر اگر اکثر معاملات میں اللہ کے رسول آپ کی بات ماننا شروع کر دیں لعنتم تو تم تکلیف میں پڑ جاؤ ولکن اللہ حبب الیکم الایمان لیکن اللہ تعالیٰ نے محبت ڈال دی تمہارے دلوں میں ایمان کے لیے وزینہ فی قلوبکم اور اس کو تمہارے دلوں میں خوبصورت بنا لیا تمہارے دلوں کو ایمان پسند آتا ہے ایمان کی باتیں اچھی لگتی ہیں وکرہ الیکم الکفر اور تمہارے لیے کفر کو ناپسند کیا والفسوق اور گناہ کو والعصیان اور نافرمانی کو اولئک هم الراشدون اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پانے والے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عطا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے لیے جو نیکی کی باتیں وہ اچھی لگتی ہیں اگر آپ کو اچھی باتیں اچھی لگنا شروع کر دیں ایمان کی باتیں تقوی کی باتیں اللہ کی پرہیزگاری کی باتیں اگر آپ کو اچھی لگیں آپ کے دل کو پسند لگیں تو اس کا مطلب آپ کے دلوں میں ایمان اور اگر آپ کو کفر کی اللہ کی نافرمانی کی چیزیں نہ بری لگنا شروع کر دیں اور آپ اس کو ناپسند جانو تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کے دل میں ایمان موجود ہے اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر آپ کے زیادہ معاملات میں آپ کو فالو کرنا شروع کر دیں لوگوں کے ہر بندے کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں اور ہر بندے کا دل ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مطابق چلیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہر بندے کی بات ماننا شروع کر دے اور خاص طور پہ لوگوں کی بات ماننا شروع کر دیں یا اسلام اور دین لوگوں کی پسند کے مطابق ہو جائے تو پھر لوگوں کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہو جائیں گی یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے اسلام کو اتنا پرفیکٹ بیلنس بنایا ہے کہ بہت سی تکلیفیں ہم سے دور ہو جاتی ہیں اگر پرسنل لوگوں کی
यानी चॉइसेस के ऊपर अल्लाह छोड़ देते हैं कि जिस तरह वो चाहेंगे वो मामलात कर लें, तो लोग बहुत परेशान हो जाते, तकलीफ में परेशान पड़ जाते। फ़ज़लन मिन अल्लाह व निअमा, अल्लाह के फ़ज़ल और अल्लाह की नेमत से। वल्लाहु अलीमुल हकीम, अल्लाह जानने वाले और इल्म वाले। व इन ताइफ़तान मिनल मुमिनीन, अगर मोमिनों के दो गिरोह इक़्ततलु फ़अस्लिहु बैनहुमा, आपस में लड़ पड़े तो उनके दरमियान इस्लाह कर दो। फ़इन बगत इहदाहुमा अलल उख़रा, बस अगर एक गिरोह उन दोनों में से दूसरे के खिलाफ ज़्याती करे। फ़क़ातिलु अल्लती तबगी हत्ता तफ़ीअ इला अम्रिल्लाह, तो तुम लड़ो उससे जिसने ज़्यादती की यहाँ तक के वो दोनों अल्लाह के हुक्म की तरफ रुजू कर लें। यानी अगर मुसलमानों के दो गिरोह आपस में लड़ना शुरू कर दें तो पहला काम ये है कि आपने उसके दरमियान इस्लाह करवानी है, और अगर वो इस्लाह के बाद एक बंदा अपना अहद, एक गिरोह अपना अहद तोड़ ले और वो बगावत और सरकशी करे, तो ज़रूरी है कि फिर आप उसके खिलाफ लड़ो यहाँ तक कि उसको मजबूर करके अल्लाह ताला के हुक्म के पाबंद कर दो। इन्नमल फ़इन्फ़ात, अगर वो रुजू कर ले, फ़अस्लिहु बैनहुमा, तो उनके दरमियान फिर तुम सुलह करवा दो। बिलअदल व अक़्सितु, अदल के साथ और इंसाफ के साथ, यानी अदल के साथ करो और तुम इंसाफ किया करो। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़्सितीन, बेशक अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों को पसंद करते हैं। इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन, मोमिन आपस में भाई हैं। फ़अस्लिहु बैन अख़वैकुम, तो अपने भाइयों के दरमियान सुलह करवाया करो। वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून, अल्लाह से डर जाओ ताकि तुम पर रहम किया जाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला यस्खर क़ौमुम मिन क़ौमिन, ना मजाक उड़ाए एक गिरोह दूसरे का। असा अन यकूनु खैरन मिनहुम, ऐन मुमकिन है कि वो उससे बेहतर हो। यानी आपस में एक दूसरे का मजाक ना उड़ाओ, ऐन मुमकिन है जिसका मजाक उड़ाया जा रहा है वो पहले से बेहतर हो। वला निसाउ मिन निसाइन असा अन यकुन्न खैरन मिनहुन, और औरतें दूसरों का मजाक ना उड़ाएं, ऐन मुमकिन है कि दूसरी जिसका मजाक उड़ाया जा रहा है वो पहली वाली से बेहतर हो। औरतों को अल्लाह ने स्पेसिफाई इसलिए किया क्योंकि आम तौर पे ख़वातीन के अंदर बातें करने की ज़्यादा आदत होती है। वला तलमिज़ू अनफुसकुम, और ना तुम एक दूसरे के ऊपर ऐब लगाओ, ऐब जोई करो। वला तनाबज़ू बिल अलकाब, और ना एक दूसरे को पुकारो बुरे अलकाबात से, बुरे नामों से ना पुकारो। बिसल इस्मुल फुसूक बादल ईमान, ईमान के बाद गुनाह का नाम बहुत बुरा है। यानी ईमान के बाद अगर आप एक बंदा मोमिन हो और उसको कोई आप गंदा नाम दें तो अल्लाह ताला कहते हैं ये बहुत बुरी चीज़ है। वमन लम यतुब, और जिसने तौबा ना की, जो बाज ना आया, फ़ाउलाइका हुमुल ज़ालिमून, यही वो लोग हैं जो ज़ालिम हैं। यानी एक दूसरे को बुरे अलकाबात से नहीं पुकारना चाहिए, ऐसा लकब जिससे अगले को तकलीफ़ होती हो। हाँ, अगर ऐसा लकब जिससे अगले को तकलीफ़ नहीं होती, जो आम हो गया, मिसाल के तौर पर आवर, आवर कहते हैं काने आदमी को जिसकी एक आँख ख़राब हो। अब अरबों के यहाँ जिस बंदे की आँख ख़राब होती थी उसको आवर कह देते थे और वो उसके नाम का हिस्सा बन जाता था। अब अगर आप ऐसे कह दें और जो आम हो जाए, यानी लोगों के अंदर मारूफ हो जाए, उर्फ बन जाए, और उससे उसको तकलीफ़ भी ना होती, तो ऐसा कोई मसला नहीं। लेकिन ख़ास तौर पे ऐसा नाम करना जिससे उसको तकलीफ़ होती हो, बुरा लगता हो, तो ये चीज़ें अल्लाह ने कहा वला तनाबज़ू बिल अलकाब। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इज्तनिबू कसीरन मिन अज़्ज़न, बहुत से गुमानों से बचो, इन लोगों के बारे में अज्यूम करने से बचो। इन बअज़्ज़न इस्मुन, क्योंकि बाज़ बदगुमानियाँ गुनाहों के गुनाह बन जाती हैं। वला तजस्सस हो, और ना तुम एक दूसरे की जासूसी करो, यानी एक दूसरे के पीछे राजों को यानी खुरेदने की कोशिश ना करो। बाज़ लोगों की आदत होती है वो लोगों की सीक्रेट्स और इस तरह की चीज़ों में इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा लेते हैं कि देखें अगला बंदा क्या कर रहा है, उसके हालात कैसे हैं, उसके वो क्या क्या करता है। अल्लाह ताला कहते हैं ये काम ना करो, जासूसी ना करो एक दूसरे की। वला यक्तब बअदुकुम बअदा, और ना तुम एक दूसरे की गीबत करो। अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीहि मैतन फकरहतुमु, क्या पसंद करता है तुम में से कोई कि वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए। फकरहतुमु, तुम इसको नापसंद करते हो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर जाओ। इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम, अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाले और रहम करने वाले। तो यानी जो बंदा किसी की गीबत करता है वो ऐसा ही है जैसे उस अपने भरे उस भाई का मौत के बाद उसका गोश्त खा रहा है। अलियासु बिल्ला। या अय्युहन नास, ए लोगो, इन्ना खलकनाकुम मिन ज़िकरिन व उनसा, हमने पैदा किया तुम्हें एक मर्द और एक औरत से। वजअल्लाकुम शुउबा, और हमने तुम्हें बना दिया बहुत से कबीलों, यानी बहुत सी ज़ातों में बना दिया, फैमिलीज़ में डिवाइड कर दिया। वक़बाइला, और कबीलों में तुम्हें बांट दिया। लितआरफू, ताकि तुम एक दूसरे की शनाख्त कर सको, एक दूसरे को जान सको। तो ये जो अल्लाह ने डिवीज़न की हुई है, ये फ़लाँ बंदा ये फ़लाँ कबीले से, इसका मकसद सिर्फ तआरुफ है और कुछ नहीं। क्यों? इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह के यहाँ सबसे ज़्यादा करीबी कौन है? अल्लाह के यहाँ मुअज़्ज़ज़ वो है जो तुम में से तकवे में सबसे ज़्यादा है, जो अल्लाह का परहेज़गार क्या है, वो चाहे जिस मर्ज़ी कबीले से हो या किस मर्ज़ी ज़ात से हो। तो इससे इस्लाम में रेसिज़म का, आपको पता है, अल्लाह ताला ने इस आयत से रेसिज़म का ख़त्म कर दिया। इन्नल्लाह अलीमुल ख़बीर, बेशक अल्लाह ताला जानने वाले और बाखबर है। क़ालतिल अअराबु आमन्ना, देहाती लोगों ने कहा हम ईमान ले आए। कुल लम तुमिनू,
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए तुम ईमान नहीं लेके आए, वलाकिन कूलू अस्लमना, बल्कि कहो हम मुसलमान हुए। वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी कुलूबिकुम, और अगर ईमान, क्योंकि अभी ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। तो यानी इस्लाम और ईमान, वैसे इस्लाम और ईमान एक दूसरे के हम माना इस्तेमाल हो जाते हैं, यानी सिनोनिमसली एक दूसरे के यूज़ होते हैं जगह पर, लेकिन जब दोनों इकट्ठे यूज़ हों तो आम तौर पर दोनों का मतलब फ़र्क होता है। इस्लाम कहते हैं ज़ाहरी अमाल को और ईमान कहते हैं बातनी अमाल को। यानी ईमान जिसे मुराद आपका खौफ हो गया, मोहब्बत हो गई, इसी तरीके से अल्लाह पर इताअत और फरमाबरदारी हो गई, और इस्लाम ज़ाहरी अमाल को जिसमें फाइव पिलर्स आ जाते हैं। तो ज़ाहिर है कि अमल जो है वो इंसान अमल की वजह से इंसान के ज़ाहरी अमाल बढ़ते हैं, और यानी इंसान का ईमान मजबूत होता है, और ईमान की वजह से इंसान ज़ाहरी अमाल ज़्यादा करता है। तो ये एक सर्कुलर थिंग है, एक सर्कुलर यानी एक चीज़ है कि अगर आप अमल, ईमान ज़्यादा आपका होगा तो आप अमल भी अच्छे करेंगे, और अगर आपके अच्छे अमल होंगे तो आपका ईमान भी ज़्यादा बढ़ेगा। وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, अगर तुम इताअत करो अल्लाह और उसके रसूल की, لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا, वो तुम्हारे अमाल में से कुछ भी कमी नहीं करेगा। إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, बेशक अल्लाह बख्शने वाले रहम करने वाले। إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, यकीनन मोमिन वो लोग हैं जो अल्लाह पर ईमान लाए और उसके रसूल पर ईमान लाए। ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا, फिर वो किसी शक में न पड़े रहे। وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, उन्होंने अपने मालों और अपनी जानों के साथ अल्लाह की राह में जिहाद किया। أُولَئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ, यही सच्चे लोग हैं। قُلْ أَتُعَلِّمُونَ اللَّهَ بِدِينِكُمْ, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए क्या तुम अल्लाह को उसके दीन के बारे में बताते हो, यानी तुम ऐसी ऐसी बातें करते हो जैसे अल्लाह ताला, जिनको अल्लाह का भी नहीं, यानी जो तुम अल्लाह ताला को बताने की कोशिश कर रहे हो कि दीन क्या है उसका, अपनी दीनदारी अल्लाह के सामने जितलाते हो। वल्लाहु यालमु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, अल्लाह जो है जो आसमान और ज़मीन को जानने वाले हैं। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज़ का इल्म रखने वाले हैं। यमुन्नुना अलैका अन अस्लमु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आप पर एहसान करते हैं, एहसान जितलाते हैं, किस चीज़ का, कि हम मुसलमान हों। बाज़ लोगों का ये आपको पता है अंदाज़ होता है, वो अपने आप को बड़ा फ़ख्र समझते हैं, और ख़ास तौर पर ऐसे लोग जो सरदार टाइप होते हैं, जो माशरे के अंदर कोई इन्फ्लुएंस रखते हैं, जब वो दीन की तरफ आते हैं ना तो उनका, उनकी एक्सपेक्टेशन होती है कि भी थोड़ा प्रोटोकॉल वगैरह मिले उनको। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी कुछ लोग जो ईमान लाए तो उनका अंदाज़ इस तरह का था जैसे हमारा बड़ा एहसान है इस्लाम के ऊपर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम इस्लाम मुसलमान हो गए हैं क्योंकि हमारी वजह से अब इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है या होगा। तो अल्लाह ने कहा यमुन्नुना अलैका अन अस्लमु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर एहसान करते हैं, एहसान जितलाते हैं कि वो इस मुसलमान हुए। قُلْ لَا تَمُنُّوا عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ, इनसे कह दीजिए तुम अपने इस्लाम का मुझ पर एहसान ना करो। बलि अल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान, बल्कि ये अल्लाह का तुम पर एहसान है कि उसने तुम्हें ईमान की तरफ हिदायत दी। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम अपने इस क्लेम के बारे में सच्चे। इन अल्लाह यअलमु ग़ैब अस्समावाति वल अर्द, बेशक अल्लाह ताला आसमान और ज़मीन के पोशीदा चीज़ों को जानता, गैब को जानता है। वल्लाहु बसीरुम बिमा तअमलून, और अल्लाह ताला जो तुम अमल कर रहे हो उसको देखने वाले। आगे सूरा काफ है, ये मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। काफ, والقرآن المجيد, कसम है कुरान मजीद की। بل عجبوا أن جاءهم, مجيد कहते हैं बड़ा बुजुर्गी वाला, मजद कहते हैं बुलंदी को, बुजुर्गी को। بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم, उन्होंने ताज्जुब किया बल्कि इस बात में कि आया उनके तरफ डराने वाला उन्हीं में से। فقال الكافرون, और काफिरों ने कहा هذا شيء عجيب, ये बड़ी अजीब बात है, यानी हम में से एक बंदा आ गया जो हमें डराने वाला, रसूल हम में से एक बंदा बन गया, ये तो कोई बाहर की मखलूक होनी चाहिए थी। أإذا متنا وكنا ترابا, और उन्होंने कहा जब हम मर जाएंगे और मट्टी बन जाएंगे, ज़ालिक रजउन बईद, तो ये दोबारा लौटना ये तो बहुत दूर की बात है, यानी दोबारा ज़िंदा होना ये तो अक़ल के लिए बहुत दूर की बात है, समझ नहीं आती जल्दी। क़द अलिमना, यकीनन हम जानते हैं। मा तनक़ुसुल अर्दु मिनहुम, जो कुछ कम करती है उनके जिस्मों में से उसकी ज़मीन, यानी जो कुछ कम करती है उनमें से ज़मीन, यानी जो उनका जिस्म जब ज़मीन में घुल जाता है तो जो जो जिस्म ज़मीन, मट्टी जो जो ज़मीन उनके जिस्म को खाना शुरू कर देती है, अल्लाह कहते हैं हमें एक एक चीज़ का पता होता है कि उनका जिस्म कहाँ कहाँ से कम हो रहा है, मट्टी में कन्वर्ट हो रहा है। वह इंदना किताबुन हफीज़, और वो हमारे पास महफूज रहने वाली किताब में मौजूद। बलकज़्ज़बू बिलहक लम्मा जाअहुम, बल्कि उन्होंने झुटलाया हक को जबकि उनके पास हक आ गया। फहुम फ़ी अम्रिन मरीज, तो वो एक उलझी हुई बात के अंदर फंसे हुए। अफलम यंदुरू इला समाई, क्या उन्होंने नहीं देखा आसमान की तरफ। फ़ौकहुम, जो उनके ऊपर है। कैफ़ बनाइनाहा, कैसे हमने उसको बनाया। वज़य्यन्नाहा, और हमने उसको खूबसूरत बनाया। वमा लहा मिन फुरूज, और उसमें कुछ रखने नहीं है, शगाफ नहीं है, होल्स नहीं है, बल्कि बड़ा प्लेन और बिल्कुल साफ़ सुथरा सा है। वल अर्द मददनाहा, और हमने ज़मीन को फैला दिया। व अल्क़ैना फ़ीहा रवासिया, और हमने उसमें पहाड़ों को जमा दिया। व अम्बतना फ़ीहा मिन कुल्ली ज़ौजिन बहीज, और हमने उसमें से उगाए हर किस्म के खुशनुमा चीज़ें, अच्छी चीज़ें हमने उसमें से उगाई। तबसरतन व ज़िक्रा, दिखाने और याद करवाने के लिए। लिकुल अब्द मुनीब, हर रुजू करने वाले बंदे के लिए, जो अल्लाह की तरफ रुजू करता है उसके लिए ये देखने के लिए भी है और याद करने के उसके लिए एक नसीहत भी है।
وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً اور ہم نے آسمان سے پانی کو نازل کیا مبارکاً بڑا بابتکت فَأَمْبَتْنَا بِهِ جَنَّات ہم نے اس پانی کے ذریعے سے باغات کو اگایا وَحَبَّ الحصید اور کھیتی کا غلہ اگایا یعنی کھیتی کے جو دانے ہیں ہم نے اس سے وہ اگائے وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا اور کھجور کے درخت جو بڑے بلندی والے ہیں جو بڑے بلند بلند ہوتے ہیں طلع النضید ان کے خوشے ایک دوسرے کے اوپر تہ بتہ چڑھے ہوئے ہیں رزق للعباد یہ ہمارے بندوں کے لیے رزق ہے وأحيينا به بلدة ميتة اور ہم نے زندہ کیا اس سے مردہ زمین کو كذلك الخروج اسی طریقے سے نکلنا ہے یعنی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جس طرح پانی سے نکالتے ہیں جو ایک مری ہوئی زمین کو زندہ کرتے ہیں اور اس میں سے دوبارہ اللہ تعالیٰ کی پیدا یعنی کھیتیاں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں بالکل اسی طریقے سے قیامت کے دن انسان بھی زمین سے نکلیں گے كذبت قبلهم ان سے پہلے جھٹلایا قوم نوح قوم نوح نے وأصحاب الرس اور أصحاب رس نے اہل رس اہل رس کون ہے بہت سی مختلف علماء نے اس کے بارے میں تفصیلات مفسرین نے بیان کی ہیں لیکن صحیح بات یہ ہے کہ اس کے بارے میں کوئی ہمیں حتمی تفصیل نہیں پتا یہ قوم تھی پرانی جو گزر گئی وثمود اور قوم ثمود نے وعاد وفرعون قوم عاد وفرعون اور قوم فرعون واخوان لوط اور لوط کے بھائیوں نے یعنی لوط کی قوم نے واصحاب الایکہ اور اہل ایکہ جو مدین والے تھے جو حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم تھے وقوم تبع اور تبع کی قوم جو یمن کے اندر آباد تھی کل کذب الرسل ان سب نے رسولوں کو جھٹلایا فحق وعید تو ثابت ہو گیا ان کے اوپر وعید وعید کہتے ہیں عذاب کے وعدے کو افعینا بالخلق الاول تو کیا ہم پہلی بار پیدا کرنے سے تھک گئے ہیں بل ہم فی لبس من خلق جدید بلکہ وہ شک میں ہے دوبارہ نئے پیدا کرنے کے بارے میں تو اللہ کہتے ہیں ہم پہلی بارے میں جب ہم نے ایک دفعہ پہلی دفعہ جو پیدا کیا یا تو ہم اس سے تھک گئے ہوں اس نے ہمارا حال برا کر دیا ہو کہ ہم دوبارہ نہیں پیدا کر سکتے نہیں تو پہلی پیدائش نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا ہم تو بالکل ویسے کے ویسے ہیں تو دوبارہ پیدا کرنا ہمارے لیے کیا مشکل وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ اور یقیناً ہم نے انسان کو پیدا کیا وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ اور ہم خوب جانتے ہیں جو وسوسے گزرتے ہیں اس کے جی میں اس کے نفس میں اس کے دل میں جو وسوسے آتے ہیں ان کو خوب جانتے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ ہم تو اس کی شہروک سے بھی زیادہ قریب ہیں یعنی انسان کے دل میں کیا خیالات آتے ہیں برے اللہ کے بارے میں اور کیا کیا ڈاؤٹس آتے ہیں اللہ کہتے ہیں ہمیں سب کچھ پتہ ہے اور اللہ کہتے ہیں ہم تو اس کی شہروک سے بھی زیادہ قریب اِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عن الیمین وعن الشمال قعید جب بھی وہ کوئی کام کرتا ہے تو لکھنے والے لکھتے ہیں ایک اس کے دائیں پہ ہے اور ایک اس کے بائیں پہ ہے جب بھی کوئی کام کرتا ہے تو انسان آپ کو پتا کہ رامن کاتبین بیٹھے ہیں ایک دائیں میں بیٹھا ہے اور ایک بائیں میں وہ سب کچھ لکھ رہے ہوتے ہیں ما یلفظ من قول نہیں وہ نکالتا اپنے منہ سے کوئی بھی بات الا لدیہ رقیب عتید مگر اس کے پاس ایک نگہبان بیٹھا ہوا ہے تیار کس چیز کے لیے لکھنے کے لیے تیار بیٹھا ہو جو بھی لفظ نکلتا ہے منہ سے ایک نگہبان جو ہے جو کہ رامن کاتبین ہے وہ سب کچھ لکھ رہے ہیں وجاءت سكرة الموت اور آ گئی موت کی بے ہوشی یا موت کی سختی بالحق کی حق کے ساتھ ذلك ما كنت منه تحید یہ تھی وہ چیز جس سے تو بھاگتا تھا موت سے ہر بندہ بھاگتا ہے اللہ کہتے ہیں موت کی سختیاں آئیں تو اب یہ وہ چیز تھی جس سے تو بھاگتا تھا ونفخ في الصور اور سور پھونکا گیا ذلك يوم الوعید یہ دن ہے وعید کا دن عذاب کے وعدے کا دن وجاءت كل نفس معها اور آئے گا یعنی حاضر ہوگا ہر شخص اور اس کے ساتھ کون ہوں گے سائق و شہید ایک اس کو چلانے والا اور ایک گواہی دینے والا قیامت کے دن جب بندے قبر سے نکلیں گے تو ہر ایک کے ساتھ دو فرشتے ہوں گے ایک فرشتہ ہوگا جو اس کو گائیڈ کر رہا ہوگا تم یہاں پہ چلو لے کے جا رہا ہوگا اور دوسرا اس کے خلاف گواہ ہوگا لقد كنت في غفلة من هذا یقیناً تو اس سے پہلے غفلت میں بھول میں پڑا ہوا تھا فكشفنا عنك غطاءك ہم نے تیری آنکھوں سے تیرے پردے کو ہٹا دیا فبصرك اليوم حديد آج تیری نظر بڑی تیز ہو گئی ہے یعنی آج تجھے سب کچھ نظر آنا شروع ہو گیا یعنی دیکھیں جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے نا الناس نیام اذا ماتوا انتبهوا لوگ سو رہے ہیں لیکن جب مرتے ہیں تو ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں وہ اٹھ جاتے ہیں جاگ جاتے ہیں یعنی جب انسان دنیا سے رخصت ہوگا تو انسان پھر اصل میں جاگ جائے گا اس کے سامنے حقیقتیں واضح ہو جائیں گی تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس سے پردے ہٹا دیں گے اس کی آنکھوں سے اور اس کو فرشتے اور اللہ تعالیٰ کی سب چیزیں جو اللہ تعالیٰ کے وعدے تھے جو باتیں تھیں سب کچھ نظر آنا شروع ہو جائے گا وقال قرینہ اس کا ہم نشین اسے کہے گا ایک قرین اس کا جو دنیا کے اندر شیطان تھا اس کے ساتھ لگا ہوا تھا یہاں پہ قرین سے مراد وہ ہے وہ جو فرشتہ اس کے ساتھ ہوگا دو فرشتے ہوں گے نا ایک فرشتہ جو اس میں سے کہے گا جو گواہ ہوگا ھذا ما لدی عتید یہ جو میرے پاس ہے یہ حاضری کے لیے تیار ہے جب وہ لے کے جائے گا اللہ کے پاس تو کہے گا اللہ یہ حاضری کے لیے تیار ہے بندہ القیا فی جہنما اللہ کہیں گے تم دونوں ڈال دو اس کو جہنم میں کل کفار عنید ہر ناشکرے کو ہر سرکش آدمی کو تو جو بندہ ناشکرا ہوگا اور سرکش ہوگا وہی دو لوگ جو ساتھ اس کو لے کے جانے والے ہوں گے اور جو اس کا گواہ ہوگا اس کے خلاف دونوں فرشتے وہ پکڑ کے اللہ کہیں گے تم دونوں اس کو پکڑ کے جہنم میں پھینک دو مناع للخیر معتد مریب یہ بخیلی کرنے والا تھا یعنی مال کو خرچ کرنے سے
मना करता था, और इसी तरीके से मुअतदी मुरीब हद से बढ़ने वाला था और शक में शुबहात में पड़ा हुआ आदमी था, शक डालने वाला था। अल्लज़ी जअला मअल्लाहि इलाहन आखरा, वो जिसने अल्लाह के साथ माबूद किसी दूसरे को माबूद ठहराया, फ़अल्क़ियाहु फ़िल अज़ाबिश शदीद, तो पस तुम उसको डाल दो सख्त अज़ाब के अंदर। क़ाल क़रीनुहु रब्बना मा अतग़ैत, तो अब ये दूसरा करीन, ये वो दुनिया का शैतान है जो उसके साथ था। क़ाल क़रीनुहु, उसका करीन कहेगा, उसका जो दुनिया का शैतान साथी जो उसके साथ रहा पूरी ज़िंदगी, रब्बना मा अतग़ैतुहु, ए मेरे रब मैंने इसको सरकश नहीं बनाया, मैंने इससे नाफरमानी नहीं करवाई, वलाकिन कान फ़ी ज़लालिन बईद, ये तो खुद ही दूर की गुमराही में पड़ा हुआ था। قال لا تختصموا لدي, अल्लाह कहेंगे मेरे सामने झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, وقد قدمت إليكم بالوعيد, और मैं पहले भेज चुका हूँ तुम्हारी तरफ अजाब का वादा, पहले से तुम्हारे बारे में अजाब का फैसला हो चुका है, मेरे सामने झगड़ने का कोई फायदा नहीं। ما يبدل القول لدي, मेरे पास बात बदली नहीं जाती, एक दफ़ा बात लिख दी गई कि तुम दोनों जहन्नमी हो, तुम भी और तुम्हारा साथी भी, तो फिर उसको बदल नहीं किया, तब्दील नहीं किया जा सकता। वबा अन बिगल्लाम लिलअबीद, और नहीं हूँ मैं बंदों पर जुल्म करने वाला। यौम नक़ूलु लिजहन्नमा, जिस दिन हम जहन्नुम से कहेंगे हलिम तलाती, क्या तू भर गई है, व तक़ूलु हल मिन मज़ीद, वो कहेगी क्या और भी कुछ है। क़यामत के दिन अल्लाह ताला जहन्नुम के अंदर भरते जाएंगे भरते जाएंगे भरते जाएंगे अपनी मखलूक़ात को, जैसे अल्लाह ने कहा ना लअमलअन्न जहन्नमा मिनल जिन्नति वन्नासि अजमईन, जिन्नों से भी इंसानों से भी, फिर अल्लाह ताला जब जहन्नुम के अंदर सारी मखलूक को भेज देंगे, अल्लाह कहेंगे ए जहन्नुम तो भर गई हो, वो कहेगी हलिम तलाती व तकूर हलम मज़ीद, वो कहेगी हलम मज़ीद, क्या और भी कुछ है। तो हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर अल्लाह ताला अपना कदम मुबारक जो है वो जहन्नुम के अंदर डालेंगे, तो उस वक्त जहन्नुम कहेगी, यानी इतनी बड़ी है जहन्नुम कि अल्लाह का कदम उसके अंदर जाएगा, और जब वो कदम जाएगा तो फिर वो कहेगी अब मैं भर गई हूँ, अब बस मेरी हो गई। وأزلفت الجنة, और नज़दीक कर दी जाएगी जन्नत, للمتقين, परहेज़गारों के लिए, غير بعيد, जो दूर ना होगी, هذا ما توعدون, ये है जो तुमसे वादा किया जाता था, لكل أواب, हर रुजू करने वाले से, حفيظ, जो अपने आप पे अपना निगहबान था, जो बड़ा हिफाजत करता था अपने आप की अपने नफ्स की, من خشي الرحمن بالغيب, जो रहमान से बिन देखे डरता था, وجاء بقلب منيب, और रुजू करने वाले दिन के साथ आज हाजिर हुआ, إذ أدخلوها بسلام, तुम सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओ, ذلك يوم الخلود, ये हमेशा रहने का दिन है, لهم ما يشاؤون فيها, उनके लिए जो वो चाहेंगे, ولدينا مزيد, और हमारे पास इसके अलावा भी है। तो इस आयत की तफसीर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बयान किया कि मजीद से मुराद क्या है, यानी दुनिया में जन्नत में जो वो चाहेंगे वो तो अल्लाह उनको देंगे, लेकिन उसके अलावा से मुराद क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला जब अहले जन्नत को सब कुछ अदा कर देंगे, उनसे पूछेंगे हल तुरीदून शैयन, क्या तुम और कुछ चाहते हो, अजीदुकुम, मैं तुम्हें मजीद देता हूँ, वो कहेंगे अल्लाह ताला बस हो गई और क्या चाहना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला जो नूर के जो पर्दे हैं जो उसके सामने उनको हुक्म देगा वो सारे हट जाएंगे, अहले जन्नत फिर अपने अल्लाह ताला को देखेंगे अपने रब को, और इसका मतलब है लदीना मजीद, हम उनको मजीद अता करेंगे, अल्लाह की ऐसी बड़ी नेमत होगी, आपने फरमाया इससे बड़ी कोई नेमत पूरी जन्नत में उनको नहीं मुयस्सर होगी। वकम अहलकना क़ब्लहुम मिन क़र्न, और हमने इनसे पहले कितनी बस्तियों को तबाह किया, हुम अशद्दु मिनहुम बत्शन, जो पकड़ में इनसे ज़्यादा सख्त थी, फनक़बू फिल बिलाद, बस उन्होंने शहर को छान मारा, यानी वो ऐसी बस्तियाँ थीं कि उन्होंने दुनिया मुख्तलिफ शहरों के कोने कोने छान मारे थे, सफ़र करते थे यानी मालो दौलत के लिए और तजारत के लिए। अल्लाह कहते हैं हल मिन महीस, क्या उनके लिए कोई भागने की जगह है। इन फ़ी ज़ालिका लज़िक्रा, ये इसके लिए, इन फ़ी ज़ालिका लज़िक्रा, यकीनन ये कुरान मजीद इसमें नसीहत है, किसके लिए, लिमन काना लहू क़ल्ब, जिसके पास दिल, दिल तो सारों के पास है, मुराद है जिसके पास जिंदा दिल, औ अल-क़स्मअ, या जो गौर से सुने, जो कान लगाए, वह हुआ शहीद, और वो वाकई मुतवज्जे भी हो, गवाह हो, बिल्कुल हाजिर दिमाग हो के वो सुने कुरान मजीद को, तो वो बंदा उसको कुरान मजीद का फ़ायदा देता है। वलकद खलकना समावाती वल अर्द, और यकीनन हमने पैदा किया आसमान और ज़मीन को, उमा बैनहुमा, और जो उनके दरमियान है, फ़ी सित्तति अय्यामिन, छः दिनों में, उमा मस्सना मिन लुगूब, और नहीं छुई हमें किसी थकावट में, कोई थकावट नहीं हमें आई, हमने जब आसमान और ज़मीन को बना दिया, आपको पता है बाइबल के शुरू में भी ये शुरू में जिक्र है कि अल्लाह ताला ने जब आसमान और ज़मीन को पैदा किया उसके बाद खुदा ने रेस्ट किया, थक गया था वो, तो अल्लाह ताला कहते हैं उमा मस्सना मिन लुगूब, हमें कोई थकान नहीं हुई। फ़स्बिर अला मा यकूलून, बस आप सब्र कीजिए उस पर जो वो कहते हैं, वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, और अपने रब की तस्बीह बयान करें उसकी तारीफ़ करते हुए, क़ब्ल तुलूउश्शम्सि व क़ब्ल अल-ग़ुरूब, तुलूउश्शम्स से पहले, सूरज के निकलने से पहले फजर के वक्त, व क़ब्ल अल-ग़ुरूब, और ग़ुरूब होने से पहले यानी असर के वक्त, व मिन अल-लैली, और रात में, फसब्बिहु, उसकी तस्बीह बयान कीजिए, व अदबार अस-सुजूद, और सजदों की नमाज, और नमाजों के बाद भी, यानी अदबार और सुजूद का मतलब है नमाज, यानी सजदों के बाद का मतलब है नमाजों के बाद, अल्लाह ताला ने हमें अज़कार सिखाए, नमाज के बाद अज़कार करने चाहिए। वस्तमी यौम युनादिल मुनादी, और सुनो तुम जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा, मिम मकान करीब करीब की जगह से, यौम यस्मऊना सैहत बिल हक,
जिस दिन वो सुनेंगे चीख को हक के साथ, एक धमाका होगा। ذلك يوم الخروج यानी सूर फूंका जाएगा। ذلك يوم الخروج ये बाहर निकलने का दिन है, कब्रों से बाहर निकलने का दिन। इन्ना नहनु नुहयी व नुमीतु, बेशक हम जिंदगी देते हैं और हम ही मारते हैं। व इलैना المصير, और हमारी तरफ ही फिर लौट कर आना है। यौम तशक्ककुल अर्दु अनहुम सिरा, जिस दिन ज़मीन उनसे फट जाएगी और वो जल्दी करते हुए वहाँ से भागते हुए निकलेंगे। अल्लाह ताला ज़मीन फाड़ देंगे, कब्रों को फाड़ देंगे और उसमें से लोग भागते हुए निकलेंगे जल्दी जल्दी। ذلك حشر علينا يسير, ये हशर, ये जमा करना हमारे लिए बहुत आसान। हशर का दिन अल्लाह कहते हैं हमारे लिए बड़ा आसान है, लेकिन यही हशर का दिन इंसानों के लिए सबसे मुश्किल होगा। नहनु आलमु बिमा यकूलून, हम खूब जानते हैं जो वो कहते हैं। वमा अंत अलैहिम बिजब्बार, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन पर जबर करने वाले नहीं हैं, आप इनको फोर्स नहीं कर सकते, आप सिर्फ बुला पहुँचा सकते हैं। फ़ज़क्किर बिल कुरआन, बस आप कुरान मजीद के जरिए नसीहत कीजिए। मैं यखाफ़ु वईद, हर वो उस बंदे को जो डरता है मेरी वईद से, मेरे अज़ाब के वादे से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मक्की सूरत है, सूरतु ज़ारियात। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला। वज़्ज़ारियाति ज़र्वा, जो उड़ाकर बिखेरने वाली हवा है उसकी कसम, ऐसी हवा जो उड़ाकर बिखेर देती है मिट्टी को उसकी कसम। फलहामिलाति विक़्रा, फिर उठाने वाली बोझ को यानी बादलों को उठाकर लेके जाने वाली जो हवा है उसकी कसम। फलजारियाति युसरा, फिर नरमी से लेकर चलने वाली, बादलों को नरमी से लेकर जहाँ पे अल्लाह लेके जाते हैं उसको चलने वाली उसकी कसम। फल मुकस्सिमाती अमरा, फिर तकसीम करने वाली बड़े काम को उसकी कसम। यानी पानी फिर जो है, हवा जो है पहले लेके चलती है, उठाती है बादलों, पहले उड़ती है जिससे मिट्टी उड़ती है, उसके बाद बादलों को लेकर वो नरमी के साथ चलती है जहाँ पर अल्लाह ताला उसको हुक्म देते हैं, और उसके बाद फिर वो जाके उनको तकसीम कर देती है, और जहाँ जहाँ पर अल्लाह ताला ने बारिश बरसानी होती है वहाँ पर अल्लाह बारिश बरसाते हैं। अल्लाह ने इस प्रोसेस की कसम खाई। इन्नमा तुअदून लसादिक, ये सारा वाक्या बताने के बाद अल्लाह कहते हैं कि यकीनन जो तुमसे वादा किया गया है वो सच्चा है। वह इन्नद्दीन अलवाक़िया, कौन सा वाक़िया? क़ियामत के दिन का वाक़िया, रोज़े जज़ा और सज़ा का वाक़िया। अल्लाह कहते हैं वो सब यकीनन सच्चा है। वह समा इदातिल हुबुक, और कसम आसमान की जो रस्ते वाले हैं, आसमान के जो रस्ते हैं, आपने पहले ही पढ़ा ना, सबा तराइक, सात रस्ते हैं आसमान, तो अल्लाह ने कहा रस्तों वाले आसमान की कसम। इन्नकुम लफी क़ौलिन मुख्तलिफ, यकीनन तुम एक झगड़ा करने वाली बात के अंदर मुबतला हो, तुम ऐसी बात के अंदर फंस गए हो जिसमें तुम आपस में झगड़ रहे हो, जिसकी वजह से तुम्हारे अंदर झगड़ा पैदा हो रहा है। वही दीन की बात में वो झगड़े में पड़े होते थे। युफ़कु अन्हु मन उफ़िक, फेरा जाता है उससे जो फेरा जाता है, यानी उससे, उस दीन से दूर वो किया जाता है जिसके नसीब में वो दीन नहीं लिखा होता। कुतिल अल-खर्रासून, मारे गए अटकल दौड़ाने वाले, तबाह हो गए वो लोग जो अपनी तरफ से अजम्पशंस लगाते हैं दीन के बारे में। अल्लज़ीनहुम फ़ी ग़मरतिन साहून, वो लोग जो गफलत में पड़े हुए हैं और भूले हुए हैं। यसअलून अय्यामद्दीन, अय्यान यौमुद्दीन, वो पूछते हैं जज़ा और सज़ा का दिन कब आएगा, क़यामत कब आएगी। यौमहुम अलन नार युफ्तनून, जिस दिन उनको आग पर तपाया जाएगा, उल्ट पुल्ट किया जाएगा आग पर। ज़ूकू फितनतकुम, और कहा जाएगा अपनी शरारत का मज़ा चखो। हादल्लज़ी कुंतुम बिही तस्तअजिलून, ये वो अज़ाब है जिसको तुम जल्दी मांगा करते थे। इन्नल मुत्तकीना फ़ी जन्नातिन व उयून, मुत्तकी होंगे वो जन्नतों में होंगे और चश्मों में होंगे। आखिरी नमा आता हम रब, जो उनके रब ने उनको अता किया उसको लेने वाले होंगे खुशी से। इन नहुम कानू कबल अदाली का महसिन, यकीनन वो इससे पहले नेकी करने वाले थे। कानू कलील अमिनल्लई दिमाह जाऊन, वो रातों को कम सोने सोया करते थे। रातों को कम सोने का मतलब ये नहीं कि बहुत बड़ा नेकी का काम है, मतलब जो रातों को अल्लाह ताला का क़याम किया करते थे और अल्लाह ताला को याद किया करते थे। जो लोग वैसे तो आजकल अक्सर यूथ जो है वो रात को नहीं सोती, तो वो इसमें शामिल नहीं है। वबिल असहारी हम यस्तग़फिरून, वबिल असहारी हम यस्तग़फिरून, और सुबह के वक्त वो इस्तग़फार करने वाले हैं। वफ़ी अमवालिहिम हक़ुल लिस्साइली वल महरूम, और उनके मालों में हक है सवाल करने वाले के लिए और महरूम के लिए। तो इससे पता चला कि हर बंदे के माल में जो गरीब लोग हैं उनका हक मौजूद है। हम पहले भी बात कर चुके हैं सदका भी फ़र्ज़ है, ऑल दो अल्लाह ने उसको, अल्लाह ने उसकी वो नहीं फाइनल की, उसको यानी उसकी अमाउंट फाइनलाइज नहीं की। वफ़ी अर्ज़ आयातुल लिलमुक़िनीन, और ज़मीन में निशानियां हैं यकीन करने वालों के लिए। वफ़ी अनफुसिकुम, और तुम्हारे अपनी जानों के अंदर तुम्हारे लिए निशानियाँ हैं। अफला तुबसिरून, क्या तुम देखते नहीं, गौर व फिक्र नहीं करते। वफ़ी सवाई रिज़्क़ुकुम, और आसमानों में तुम्हारे लिए रिज़्क़, तुम्हारा रिज़्क़ है। वमा तुअदून, और जिसका तुमसे वादा किया जाता है वो भी आसमानों में। फवरब्बिस समाई वल अर्द, आसमान और ज़मीन के रब की कसम। इन्नहु लहक्कुन, बेशक वो अल्लाह हक है। मिस्लमा अन्नकुम तंतिकून, वो इतना ही हकीकत है, वो ऐसी हकीकत है जिस तरह तुम बोलते हो, जो तुम बोलते हो जिस तरह, ये हकीकत है अल्लाह ताला इस तरह की, बल्कि इससे भी बड़ी हकीकत। हल अता का हदीस ज़ैफ़ इब्राहीम अल-मुकरमीन, क्या आई तुम्हारे पास खबर इब्राहिम के मेहमानों की जो बड़े मुअज़्ज़ज़ थे,
यानी फरिश्तों की खबर आई जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए, इस दखलु अलैहि फ़क़ालू सलामा, जब वो आए उनके पास तो उन्होंने कहा सलाम, क़ाल सलामुन, इब्राहिम ने भी कहा सलाम, कौम मुनकरून, तुम ऐसी कौम हो जो अजनबी हो, उन्होंने कहा तुम तो अजनबी लोग हो, तुम कहाँ से आए, फ़राग़ इला अहलिही, फिर वो अपने घर वालों की तरफ मुतवज्जे हुआ, यानी अपने घर वालों के पास गए, फ़जा अबी उजलिन समीन, बस वो लाया एक बहुत मोटा ताज़ा बछड़ा पका के, यानी बछड़े का गोश्त लेके आए जो बड़ा मोटा ताज़ा था, फ़क़र्रबहू इलैहिम, उन्होंने उनके सामने रखा खाने के लिए, पेश किया मेहमान नवाजी के लिए, क़ाल अला ताकुलून, कहा तुम खाते क्यों नहीं, खाओ, फ़औजसा मिनहुम खीफा, उन्होंने इनकार कर दिया, ज़ाहिर फरिश्ते थे वो खाते तो नहीं थे, तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अंदर कुछ डर को महसूस किया, क़ालू ला तख़फ़, उन्होंने कहा आप डरिए ना, वबश्शरूहु बिग़ुलामिन अलीम, और उन्होंने उनको एक लड़के की बिशारत दी जो बड़ा इल्म वाला था, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, यह हज़रत इसहाक़, फ़अक़बलत इमरातुहु फ़ी सर्रतिन, फिर आ गई उसकी बीवी हैरत से बोलती हुई, हैरानी से बोलती हुई, फ़सक़्क़त वजहा, उसने अपने चेहरे पर हाथ मारा, वक़ालत अजूज़ुन अकीम, और बोली मैं तो एक बूढ़ी बुढ़िया बांझ बूढ़िया औरत हूँ, इस तरह होता है ना वो हैरान होकर अपने सर पे ऐसे हाथ मारते हैं, इस तरीके से उसने अपना हाथ मारा मुंह पे, ये क्या बात हो रही कि अल्लाह मुझे औलाद देंगे, मैं तो बूढ़ी हो गई और बांझ हो गई हूँ, मेरे मैं तो अब रिप्रोडक्शन के काबिल नहीं हूँ, कालू कदालिक, उन्होंने कहा इसी तरह, काला रब्बुक, तेरे रब ने फरमाया, तेरे रब ने यही कहा, यही उसका हुक्म है, इन्नहु हुवल हकीमुल हकीमुल अलीम, बेशक वो हिकमत वाला और जानने वाला। قال فما خطبكم ايها المرسلون, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا فرشتوں تمہارا کیا مقصد ہے آنے کا, آج کیا تمہارا معاملہ ہے, قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين, انہوں نے کہا ہم بھیجے گئے ہیں مجرم قوم کی طرف, یعنی حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کی طرف, لنرسل عليهم حجارة من طين, تاکہ ہم ان کے اوپر پتھر برسائیں مٹی کے جو بنے ہوئے کنکر ہیں جو سوکھ جاتے ہیں تیز اور جو نقصان دہ ہوتے ہیں, ایسے جو ہیں کنکر ہم ان کے اوپر برسائیں, مسومۃ عند ربک, उनके हर तेरे रब के पास हर एक पर निशान लगा हुआ, यानी निशान ज़्यादा है वो सारे पत्थर, हर एक पत्थर को पता है उससे जाके किसको हिट करना, लिल मुसरिफीन, किसके लिए, हद से बढ़ने वालों के लिए, फ़अख़रजना मन काना फ़ीहा मिनल मुमिनीन, बस हमने निकाल लिया उनमें जो थे मोमिनीन में से, जो भी मोमिनीन में से वहाँ पर मौजूद थे हमने उनको अलहदा कर दिया, उनके ऊपर कोई तकलीफ़ नहीं आएगी, फ़मा वजदना फ़ीहा गैर बैतिन मिनल मुस्लिमीन, हमने उस पूरे शहर में मुसलमानों में से सिर्फ एक घर को पाया जो मुसलमान थे, यानी कौम लूत में सिर्फ एक घर था जो इस्लाम कबूल किया, बाकी सारे अल्लाह यानी आप समझ ले सारे जो है तबाह बर्बाद हो गए, कोई एक भी उस जो दीन की तरफ नहीं आया, और वो घर किसका था, लूत अलैहिस्सलाम का, और उसमें भी उनकी बीवी जो थी वो शामिल नहीं थी, वतरकना फ़ीहा आयतन, और हमने छोड़ दी उसमें निशानी, लिल्लज़ीन यख़ाफ़ून अल-अज़ाब अल-अलीम, उन लोगों के लिए जो दर्दनाक अज़ाब से डरते हैं, वफ़ी मूसा, और मूसा अलैहिस्सलाम की वाक़े में भी निशानी है, इज़ अरसलनाहु, जब हमने उनको भेजा, इला फ़िरऊना, फ़िरऊन की तरफ, बिसुल्तान मुबीन, एक वाज़े दलील के साथ, फ़तवल्ला बिरुकनिही, उसने अपने जो अपने उनके सरदार थे, जो अपनी कुव्वत थी उसके साथ उसने इनकार किया, यानी अपने सरदारों के साथ मिलकर उसने इनकार किया, وقال ساحر او مجنون, और उसने कहा यह तो या तो जादूगर है या दीवाना है, فاخذناه وجنوده, हमने उसको पकड़ा और उसके लश्कर को, فنبذناهم في اليم, फिर हमने उसको फेंक दिया दरिया के अंदर, وهو مليم, और वो मुलामत ज़्यादा था, وفي عاد, और इस तरीके से قوم عاد में भी तुम्हारे लिए निशानी है, اذ ارسلنا عليهم الريح العقيم, जब हमने उनके ऊपर भेजी ऐसी आंधी जिसमें कोई खैर नहीं थी, तबाही थी सिर्फ, ما تذر من شيء, ना छोड़ती थी वो किसी चीज को, الا جعلت عطت عليه, जिस पे वो गुजरती, इल्ला जालत हो कर रमीन, मगर वो उसको गली सड़ी हुई हड्डी की तरह बना देती, यानी इतनी तेज़ आंधी थी और उसके अंदर ऐसी जहरीली आंधी थी, वो जिसके ऊपर से टॉक्सिक आंधी आप कह सकते हैं, वो ऐसी गुजरती जिसके ऊपर से गुजरती थी वो उसको गली सड़ी हुई हड्डी की तरह बना देती, वफ़ी समूदा, और कौम समूद में भी तुम्हारे लिए निशानी है, इज़ क़ील लहुम, जब कहा गया उनको, तबत्तउ हत्ता हीन, फ़ायदा उठा लो कुछ देर के लिए, यानी एक रात का तुम्हारे पास टाइम, फ़अतउ अन अम्र रब्बिहिम, तो उन्होंने अपने रब का हुक्म का इनकार किया, उनकी सरकशी की, फ़अख़ज़तहुम सा'िक़ा, तो बिजली की एक कड़क ने उनको पकड़ लिया, वहुम यंज़ुरून, और वो देखते थे, फ़मस्तता'ऊ मिन क़ियामिन, तो फिर उनकी हालत ऐसी होगी कि वो खड़े होने की सकत नहीं रखते थे, उनके पास खड़े होने की ताकत ख़त्म हो गई, वमा कानू मुंतसिरीन, और नहीं थे वो बदला लेने वाले, वक़ौम नूहिम मिन क़ब्ल, और कौम नूह इससे पहले, उसमें भी तुम्हारे लिए निशानी है, इन्नहुम कानू क़ौमन फ़ासिकीन, बेशक वो लोग एक फासिक लोग थे, नाफरमान लोग थे, वस्समा अबनैनाहा बिअयदिन, और आसमान को हमने बनाया कुव्वत से, इससे मुराद हाथ भी हो सकता है, जैसे हदीस में आता है अल्लाह ताला ने हाथों से बनाया, या कुव्वत से भी हो सकता है, व इन्ना लमूसिउन, और हम बहुत बड़ी कुदरत वाले और ताकत वाले, वल अर्ध फरशनाहा, और हमने ज़मीन को फ़र्श बनाया, फ़निअमल माहिदून, हम कितने अच्छे हैं बिछाने वाले उसको, व मिन कुल्ली शैइन खलक़ना ज़ौजैन, और हर चीज़ से हमने दो किस्में पैदा की, यानी हर जो चीज़ जानदार है उसकी दो किस्में जोड़ें,
मेल और फीमेल, लअल्लहुम तज़क्करून, ताकि तुम नसीहत पकड़ो, फ़फ़िर्रू इलल्लाह, बस तुम भागो अल्लाह की तरफ, दौड़ो अल्लाह की तरफ, इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, बेशक मैं तुम्हारे लिए एक डराने वाला हूँ, मुबीन, बड़ा वाज़ेह। वला तजअलू मअल्लाहि इलाहन आखर, और अल्लाह के साथ किसी और को इलाह ना बनाओ, माबूद ना बनाओ किसी और को, इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, बेशक मैं तुम्हारे लिए तुम में से उसी से उससे अल्लाह की तरफ से एक डराने वाला वाज़ेह हूँ, यानी मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास एक डराने वाला भेजा गया हूँ। कदालिका मा अतल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इसी तरह नहीं आया मिन क़ब्लिहिम उनसे पहले, मिन रसूलिन, कोई भी रसूल, इल्ला क़ालू साहिरुन अव मजनून, मगर उन्होंने ये कहा ये तो या तो जादूगर है या ये दीवाना या पागल आदमी। अतवासौ बिही, क्या इन्होंने एक दूसरे को वसीयत की है, बल हुम क़ौमुन तागून, बल्कि ये तो सरकश कौम है। तो अल्लाह कहते हैं कि कब भी कोई रसूल आया तो हमेशा इन्होंने या तो ये कहा या तो ये दीवाना है पागल है या तो ये जादूगर है। तो अल्लाह ताला कहते हैं ये सारों ने एक ही बात की, लगता है जैसे इन्होंने एक दूसरे को वसीयत की हुई थी कि मेरे बाद जो भी रसूल आएगा तुमने उसको यही कहना। फतवल्ला अन्हुम फमा अंत बिमलूम, बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे आप मुंह मोड़ लीजिए, इस पर इनसे मुंह मोड़ लीजिए, एराज करें, आप पर कोई इल्ज़ाम नहीं, कोई आप पर गुनाह नहीं। वज़क्किर, और आप समझाएँ, नसीहत कीजिए, फ़इन्न ज़िक्रा तन्फ़उल मुमिनीन, चूँकि नसीहत ये फ़ायदा देती है किसको, ये मोमिनों को, ईमान वालों को नसीहत फ़ायदा देती है, यानी ईमान वाले इस नसीहत से फ़ायदा उठाते। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और नहीं मैंने पैदा किया है जिन्नों को और इंसानों को मगर ये कि वो मेरी इबादत करें। मा उरीदु मिनहुम रिज़्क़, मुझे उनसे कोई रिज़्क़ नहीं चाहिए। वमा उरीदु अन युत्इमून, और ना मैं ये चाहता हूँ कि मुझे खिलाएं। इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन, बेशक अल्लाह ही है जो रज़्ज़ाक़ है, रिज़्क़ देने वाला है, और बड़ी क़ुव्वत वाला है, और नहायत कुदरत वाला, ताकत वाला है। फ़इन्ना लिल्लज़ीना ज़लमू, बस बेशक वो लोग जिन्होंने ज़ुल्म किया, ज़नूबम मिस्ल ज़नूबी अस्हाबिहिम, उनके लिए अजाब से हिस्सा है उनके साथियों के हिस्से की तरह, जो पहले साथी गुजर चुके हैं, कौमें गुजर गईं, जिस तरीके से उनके लिए अजाब का अल्लाह ने एक हिस्सा मुकर्रर किया था, इनके लिए भी अजाब का एक हिस्सा है। फला यस्ताजिलून, बस उनको चाहिए कि वो जल्दी ना करें, वो आ जाएगा इनके पास। फवैलुल्लज़ीना कफरू, पस तबाही है उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफर किया, मी यौमिहिमुल्लज़ी युअदून, उस दिन से जिसका उनको वादा किया गया, यानी वो जो दिन है अजाब का दिन, उससे जिसका उनको वादा किया गया, उस हवाले से उनके लिए तबाही और बर्बादी। इसी तरीके से सूरह तूर है आगे, ये मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। वह तूर, तूर की कसम, वैसे तूर जो है तूर सेना भी है, जिसे कहते हैं ना तूर का पहाड़, खास जिसमें नबी सल्लल्लाहु हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गए थे, तशरीफ़ लाए थे, और अल्लाह ने उनको तौरात वही की थी। लेकिन इसके साथ साथ बाज़ुल उलमा कहते हैं कि तूर से मुराद ये हर वो पहाड़ होता है जिसके ऊपर सब्ज़ा उगता है, तो अत्तूर जब कह दिया तो ये अमूम है, इसमें आम है, तो हर वो पहाड़ जिस पर सब्ज़ा उगता है। अब ये बड़ी अल्लाह की खास बात है, देखें कि पथरीला पहाड़ होता है, लेकिन कैसे अल्लाह ताला उसको वहाँ पे पानी पहुँचा के अल्लाह ताला उसको वो एक उसके ऊपर सब्ज़ा उगाड़ते हैं, तो अल्लाह ने उसकी कसम खाई। व किताब मस्तूर, और लिखी हुई किताब की कसम, फ़ी रक़ मंशूर, जिसके औराक़ खुले हुए हैं, वलबैतुल मामूर, और बैतुल मामूर की कसम। बैतुल मामूर क्या है, बाज़ुल उलमा बयान करते हैं कि बैतुल मामूर जिस तरह खाना काबा है, इस तरीके से सातवें आसमान के ऊपर फरिश्तों का भी एक खाना काबा है जिसके इर्द गिर्द वो तवाफ़ करते हैं। वह सक़फ़िल मरफू, और बुलंद छत की कसम, यहाँ पे बुलंद छत से मुराद क्या है, आसमान। वल बहरिल मसजूर, और जोश मारते हुए समंदर की कसम। इन अदाब रब्बिकल वाक़िअ, अल्लाह ये सारी कस्में खाने के बाद कहते हैं कि बेशक तेरे रब का अजाब वाक़ होने वाला, आने वाला है। मालहू मिन दाफ़िअ, उसको कोई टालने वाला नहीं। यौम तमूर उस्समा उमौरा, जिस तरीके से जिस दिन आसमान लर्जना शुरू हो जाएगा, बहुत बुरी तरह लर्जेगा। व तसीर उल जिबाल उसैरा, और पहाड़ बुरी तरह चलना फिरना चलने शुरू कर देंगे, उड़ते फिरेंगे, यानी पहाड़ों को जैसे हदीस में आता ना, आगे भी आयात आएंगी कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि उसको रेजा रेजा कर दिया जाएगा और फिर उसको उड़ा दिया जाएगा, और जब वो उड़ेगा तो लगेगा जैसे पहाड़ चल रहे हैं। व तसीर उल जिबाल उसैरा, और चलेंगे पहाड़ चलने की तरह, उड़ते फिरेंगे। फवैलु यौम इज़िल मुकद्दिमीन, बहुत बर्बादी है उस दिन किन के लिए, जो जुटलाने वाले हैं उनके लिए। अल्लज़ीन हुम फ़ी खौज़िन यलअबून, जो अपने मशगले के अंदर खेलते फिरते हैं, यानी अपनी दुनिया के मशागिल के अंदर लगे हुए हैं और खेल कूद रहे हैं, उनको फिक्र ही नहीं है। यौम युदाउन इला नारी जहन्नम दअ, जिस दिन वो जहन्नुम की आग की तरफ धक्के देकर धकेले जाएंगे। हाज़िहिन नारु अल्लती कुंतुम बिहा तुकद्दिबून, यही वो आग है जिसको तुम झुठलाया करते थे। अफसिहरुन हाज़ा, तो अब देखो क्या ये जादू है। आपको पता है ना, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादू कहा करते थे, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उनको आग दिखाएंगे, उनको धक्के देकर वहाँ पर धकेला जाएगा और कहेगा देखो ये जादू है। अम अंतुम ला तुबसिरून, यह तुम्हें दिखाई नहीं देता, क्योंकि वो ये भी कहते थे ना कि अगर आसमान हमें लगता है कि हमारी आंखों को कोई जो है ना वो सहर ज़्यादा कर दे, जब भी अल्लाह के रसूल कोई मौजज़ा दिखाते या कोई भी नबी दिखाते तो वो कहते हैं लगता है हमारी आंखों पे जादू है, तो अल्लाह कहते हैं क्या ये जादू है या तुम्हारी आंखें देखती नहीं। इस लौहा, इसमें दाखिल हो जाओ। फसबिरू, अब तुम सब्र करो, औला तस्बिरू, या ना सब्र करो,
सवा उन अलैकुम, बराबर है तुम पर, अब तुम्हारी मर्जी है तुमने सबर करना या नहीं करना, तुम रो जजा फजा करो या सबर कर लो इस अजाब के ऊपर, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों बराबर है। इन नमा तुजो नमा कुन तुम तामलून, यकीनन तुम्हें बदला दिया जाएगा जो तुम अमल करते थे। इन अलमुत्तकीन फ़ी जन्नाति वयून, बेशक मुत्तकी परहेजगार होंगे, फ़ी जन्नाति वनाइम, नेमतों वाली जन्नतों में और बागात में होंगे, फ़ाकिहीन बिमा आताहुम रब्बुहुम, खुश होंगे उसके साथ जो उनके रब ने उनको अता किया होगा, जो अल्लाह ने नेमतें अता की होंगी उसमें बड़े खुश होंगे। वक़ाहुम रब्बुहुम अज़ाबल जहीम, और उनके रब ने उनको बचा लेगा, उनका रब उनको बचा लेगा दोज़ख के अज़ाब से। कुलू वशरबू, और कहा जाएगा खाओ पियो, हनीअन खुशी से, बिमा कुंतुम तअमलून, जो तुम अमल करते हो उसके बदले। मुत्तकीन अला सुररिन मसफूफा, वो तकिया लगाते हुए तख्तों पर बैठे होंगे, और वो एक कतार में तकिया लगे होंगे, यानी मजलिसें होंगी, सिर्फ अकेले अकेले नहीं होंगे बल्कि मजलिसें भी होंगी, बड़ी बड़ी कतार के अंदर तकिए लगे होंगे, जिस तरह किसी बड़ी जगह के अंदर एक लाइन के अंदर तमाम जो है ना तकिए लगाए जाते हैं। वज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन, और हम उनको उनकी शादी कर देंगे बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरों के साथ। वल्लज़ीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए, वत्तबअतहुम ज़ुर्रियतुहुम बिईमानिन, और उनकी औलाद ने ईमान के साथ उनकी पैरवी की, उनको फॉलो किया, अलहक़ना बिहिम ज़ुर्रियतहुम, हमने उनकी औलाद को उनके साथ मिला दिया। वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शय, और हम कमी नहीं करेंगे उनके अमल में से कुछ भी। कुल्लु इम्रिइन बिमा कसब रहीन, हर आदमी जो उसने अमल किया है वो उसके साथ गिरवी रखवाया गया है। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने अपना एहसान बताया, क़यामत के दिन जो लोग जो हैं वो जन्नत में चले जाएँगे, और उसके साथ उनकी जो इमीडिएट फैमिली है, ख़ास तौर पर औलाद हो गई, बीवी हो गई, घर वाले हो गए, बाप भी हो गए, बापों का भी जिक्र आता है, तो ऐसे जो लोग वो भी अगर जन्नत में होंगे, अगर उनके दर्जात में कोई तफावत होगा, चेंज होगा, तो अल्लाह ताला अपनी रहमत के साथ जो ऊंचे दर्जे वाले हैं बाकियों को उनके साथ मिला देंगे, ताकि वो सारे इकट्ठे हो जाएं एक जगह पे, तो ये अल्लाह का एहसान होगा ख़ास तौर पे उस दिन में। और इसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि हर बंदा जो वो अमल करता है उसके इवज़ वो गिरवी रखवाया गया, क्या मतलब है, जो अमल करेगा उसके मुताबिक उसके साथ मामला किया जाएगा। वो अमदनाहुम बिफाकिहतिन, और हम उनकी मदद करेंगे फलों के साथ, वलहमिम मिम्मा यश्तहून, और ऐसे गोश्त के साथ जो वो चाहेंगे। यतनाज़ऊन फ़ीहा कासन, वो प्यालों के बारे में, जो पानी होंगे मशरूबात के जो प्याले हैं उनके बारे में आपस में लड़ेंगे, झपटेंगे एक दूसरे के ऊपर। लबा बयान करते हैं झपटने का मतलब ये नहीं कि वो कम होगा तो लोग कहेंगे कि मेरा पहले हिस्सा मिल जाए, इससे मुराद ये है कि वो जैसे बंदा इंजॉय करता है ना एक दूसरे के साथ, दोस्त बैठे होते हैं तो वो खाने लगता है, पकड़ के उसका खा लेते हैं ज़बरदस्ती, तो इस तरीके से इंजॉयमेंट के साथ एक दूसरे से क्या करेंगे, वो छीन छीन के खाएंगे पियेंगे। ला लगवन फ़ीहा, उसमें कोई बकवास नहीं होगी, वला तासीम, और ना कोई गुनाह की बात होगी। वयतूफ़ अलैहिम ग़िलमानुन, और इर्द गिर्द फिरेंगे उनके ऊपर लड़के, का अन्नहुम लुलू मकनून, वो इतने खूबसूरत लड़के होंगे जैसे मोती है मकनून छुपा हुआ। अब उलमा कहते हैं कि ये जो बाज़ उलमा ने ये बयान किया कि जो बच्चे फोत हो जाते हैं ख़ास तौर पर काफिरों के बच्चे, उनके बारे में बहुत से इख्तलाफ आया जाता है, उनके साथ मामला क्या किया जाएगा, ज़ाहिर है उनको अल्लाह ताला ने हिदायत नहीं दी, उनको अल्लाह ने आजमाया नहीं, टेस्ट नहीं दिया, और बचपन में फ़ोत हो गए, तो बाज़ उलमा की राय है कि ये अल्लाह ताला इनको जन्नत के अंदर वो बना देंगे, ये जो ग़िलमान है ना बच्चे, यानी सर्वेंट्स के तौर पर, तो इनकी बड़ी शान होगी, बड़े खूबसूरत होंगे, और इनका काम क्या होगा कि ये जाके वो करेंगे। बाज़ उलमा की अपनी अलग राय है, बाज़ उलमा कहते हैं कि नहीं, अल्लाह ताला उनसे हिसाब किताब लेंगे क़यामत के दिन, और फिर उसके मुताबिक फ़ैसला होगा, ये एक अलग मामला है। बहरहाल पता चला कि जन्नत के अंदर कुछ सर्वेंट्स जो होंगे वो लड़के होंगे, और बड़े खूबसूरत लड़के होंगे जो उनके सामने वो लेके आएंगे, यानी खाने पीने की चीज़ें। वअक़बल बअबुहुम अला बअदिन, और वो एक दूसरे की तरफ मुतवज्जे होंगे, यतसाअलून, एक दूसरे से सवाल करते हुए, क़ालू इन्ना कुन्ना क़ब्लु फ़ी अहलिना मुशफ़िकीन, वो कहेंगे बेशक हम अपने अहले खाना में डरते थे, यानी अल्लाह ताला से हम डरते थे, और हम अहले खाना के अंदर ये सारे मामला जो हैं अल्लाह ताला की जो हर वो चीज़ जो अल्लाह ताला की नाफरमानी है उसका लिहाज रखते थे। फ़मन्नल्लाहु अलैना, अल्लाह ने हम पर एहसान किया, वक़ाना अज़ाब अस्समूम, और गर्म हवा के अजाब से मैं बचा लिया, गर्म हवा लू उसके अजाब से, क़यामत के दिन ज़ाहिर है जहन्नुम है, और आग की आपको पता है लू होती है, बड़ी सख्त, दूर से महसूस की जा सकती है। इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लु नदऊ, बेशक हम थे इससे पहले, हम उसी को अल्लाह को पुकारते थे, इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम, बेशक वो एहसान करने वाला रहम करने वाला है। फ़ज़क्किर, बस आप नसीहत करें, फ़मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिकाहिनिन वला मजनून, तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने रब की नेमत की वजह से, आप अपने रब के फजल से ना काहिन हैं और ना आप मजनून। अम यकूलून शायरुन, क्या वो कहते हैं शायर है, क्या वो कहते हैं नबी शायर है, न तरब्बसु बिही रैबल मनून, हम उसके साथ हवादिस ज़माना के मुंतज़िर हैं, वो कहते हैं हम इंतज़ार कर रहे हैं, गर्दिश ज़माना आएगा सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह कहते हैं कुल तरब्बसु, कह दो कि तुम इंतज़ार करो, फ़इन्नी मअकुम मिनल मुतरब्बिसीन, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करता हूँ, देखता हूँ किसके ऊपर गर्दिश ज़माना चलता है। अम तअमुरहुम अहलामुहुम बिहादा, क्या उनकी अकलें उनको यही बातें सिखाती हैं, यानी उनकी अकल की इंतहा बस यही है,
अम हम कौमुन तागून, या ये वो सरकश लोग हैं, अम यकूलून तकव्वलहू, या फिर वो ये कहते हैं कि इसने ये कुरान मजीद खुद ही घड़ लिया, बल्ला युमिनून, बल्कि वो ईमान नहीं लाते, फल यातू भी हदीस मिसलिही, अगर तुम वाकई समझते हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात खुद घड़ ली है तो इस जैसी एक और बात ले आओ, इन कानू सादिकीन, अगर वो सच्चे हैं, अम खुलिकू मिन गैरि शैइन अम हुमुल खालिकून, क्या वो पैदा किए गए हैं बगैर किसी चीज़ के, अम हुमुल खालिकून, या वो खुद अपने आप को पैदा करने वाले हैं। ये बड़ा लॉजिकल आर्ग्यूमेंट है, अल्लाह कहते हैं क्या इनको ये खुद ब खुद पैदा हो गए हैं या बगैर किसी चीज़ के, या फिर इन्होंने अपने आप को खुद पैदा कर लिया, अम खलकुस समावाती वल अर्ध, या इनको पैदा करने वाला आसमान और ज़मीन वो है, या इनको पैदा किया उसने जो आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला है, बल्ला यकीनून, बल्कि वो नहीं यकीन रखते, अम इंदहुम खज़ाइन रब्बिका, क्या इनके पास अपने रब के खजाने हैं, अम हुमुल मुसैतिरून, या इसके ऊपर ये निगहबान है, ये दरोगे बन के बैठे हुए, अम लहुम सुल्लम यस्तमिऊना फी, क्या इनके पास कोई सीढ़ी है जिस पर चढ़कर वो सुनते हैं, फलयति मुस्तमिउहुम बिसुल्तानिन मुबीन, तो चाहिए कि उनके सुनने वाला कोई सनद लेके आए, यानी या फिर कोई आसमान से इन्होंने सीढ़ी लगाई हुई है, जिस तरीके से ये हमारे, यानी ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बात करते दीन की वही की तो कहते ये ऐसी बात नहीं, ऐसी बात है, तो अल्लाह कहते हैं क्या तुमने भी ये बात आसमानों से सुनी है जो तुम आर्ग्यू कर रहे हो, अम लहुल बनातु वलकुमुल बनून, क्या उनके लिए बेटियां हैं और तुम्हारे लिए बेटे हैं, यानी अल्लाह के लिए तो बेटियां हैं तुम्हारे लिए बेटे हैं, अम तसअलुहुम अजरन, क्या तुम इनसे कोई अजर मांगते हो, कोई पैसे मांगते हो, फहुम मिन मगरमिन मुथकलून, तो वो उस तवान के बोझ में दबे जाते हैं, या तुम इसलिए वो इस्लाम कबूल नहीं कर रहे कि तुम उनसे इतना पैसे मांग रहे हो, इतनी मुशक्कत मांग रहे हो कि वो कहते हैं जी हम ये बियर ही नहीं कर सकते, इतने पैसे या इतने माल इतने फ़ायदे हम आपको नहीं दे सकते, अम इंदहुमुल गैब, या उनके पास कोई गैब है, फहुम यक्तुबून, जिसको वो लिखते हैं, अम युरीदून कैदा, या फिर वो किसी चाल का इरादा करते हैं, फल्लदीन कफरू, बस वो लोग जिन्होंने कुफर किया, हुमुल मकीदून, वही अपनी चाल की गिरफ्त में होंगे, अम लहुम आलिहतु अम लहुम इलाहुन गैरुल्लाह, क्या उनके लिए अल्लाह के अलावा भी कोई माबूद है, सुबहानल्लाहि अम्मा युशरिकून, अल्लाह पाक है उससे जो वो शिर्क करते हैं, व इन यरौ किसफन मिन अस्समाई साक़िता, अगर वो देखे आसमान से कोई गिरता हुआ टुकड़ा, यकूलु सहाबुम मरकूम, वो कहेंगे ये तो बादल है तह बतह, आपको पता है ना जैसे ये पहले ये कुफार कहा करते थे, फ़ास्क़ित अलैना किसफ़ मिन सबा, आसमान से हमारे ऊपर कोई टुकड़ा गिराएं, हमें नज़र आएगा, हम देखेंगे कि अच्छा तुम ये बातें कर सकते हो, तुम्हारे खुदा के पास ये इख्तियारात है, तो अल्लाह कहते हैं अगर वाकई वो आसमान से कोई टुकड़ा गिर जाए तो फिर ये उसको टुकड़ा नहीं कहेंगे, कहेंगे ये तो कोई तह, ये तो बादल है जो एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए हैं और ये हमारे पास आ रहे हैं, फ़दर हम, बस आप इनको छोड़ दो, हत्ता युलाकू, यहाँ तक कि वो मिले, यौम हम, अपने उस दिन को, अल्लज़ी फ़ीही युसाकून, जिसमें वो बेहोश किए जाएंगे, आप इंतज़ार कीजिए क़यामत का जिस दिन ये बेहोश हो जाएंगे, यौम ला युग्नी अन्हुम कैदुहुम शैया, जिस दिन ना काम आएगा उनका कोई चाल, उनके जो चालें ये दुनिया में चलते हैं उनकी चाल कोई फ़ायदा नहीं देंगे, वला हुम युनसरून, और ना ही वो मदद किए जाएंगे, व इन्ना लिल्लज़ीन ज़लमू, और बेशक वो लोग जिन्होंने ज़ुल्म किया, अज़ाबन दून ज़ालिका, उनके लिए इसके अलावा भी अज़ाब है, वलाकिन्ना अक्सरहुम ला यालमून, लेकिन इनमें से अक्सर नहीं जानते, वस्बिर, आप सब्र करें, लिहुक्म रब्बिका, अपने रब के हुक्म का, अपने रब के हुक्म पर सब्र कीजिए, फ़इन्नका बिअय्युनिना, बस आप हमारी आंखों की हिफाजत में, यानी हम आपको खूब देख रहे हैं, ये आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते, वसब्बिह बिहम्द रब्बिका, और आप अपने रब की तस्बीह बयान कर दीजिए, कीजिए उनकी तारीफ़ बयान करते हुए, अपने रब की तारीफ़ बयान करते हुए उसकी तस्बीह बयान कीजिए, हीना तकूम, जब आप उठें, वमिन अल्लैली, और रात को, फसब्बिह बस उसकी पाकिजगी बयान करें, व इदबार नुजूम, और जब सितारे गायब हो जाएं उस वक्त भी, यानी रात को उठ के आप अल्लाह की तस्बीह भी बयान करें, और इस तरीके से जब भी आप क़याम करें अल्लाह के सामने खड़े हों तो अल्लाह की तारीफ़ बयान करें, उसकी इसकी तस्बीह बयान करें, तो यहाँ पे सूरतुत तूर ख़त्म हो जाती है, आगाज़ करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरतुन नजम से, अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है, मक्की सूरत है, वन्नजमी इज़ा हवा, सितारे की कसम जब वो गायब हो जाएँ, गायब होने लगें, मा वल्ला साहिबुकुम, नहीं गुमराह आपके भाई, आपके दोस्त, आपके साथी, वमा गवा, और ना ही वो भटके हुए हैं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला कसम खा के कहते हैं सितारों की, और पता चला कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक में से जिसकी चाहे कसम खा सकते हैं, लेकिन हमें ये हुक्म है कि हम अल्लाह के अलावा किसी की कसम नहीं खा सकते, हमारे यहाँ ये चीज़ समझी नहीं जाती, हम लोग अपने वालदैन की कसम खा लेते हैं, पता नहीं किसकी इन चीज़ों की कस्में खाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन हलफ बिगैरिल्लाहि फ़क़द अशरफ़ा फ़क़द अशरका, मन हलफ लिगैरिल्लाहि फ़क़द अशरका, जिस बंदे ने अल्लाह के अलावा किसी की कसम खाई तो उस बंदे ने शिर्क किया, तो जायज़ नहीं है खाना, लेकिन अल्लाह अपनी मखलूक में से जिसको चाहे वो कसम खा सकते हैं, जैसे अल्लाह कुरान मजीद में खाते भी हैं, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि आपका जो साथी है नबी, आपका जो साथी है वो बहका हुआ नहीं है ना वो भटका हुआ है, वमा यंतिकु अनिल हवा, और वो अपनी तरफ से अपनी ख्वाहिशात की बुनियाद पे कोई बात नहीं करता, इन हुआ इल्ला वहयु यूहा, वो तो मगर वो वही होती है जो उसकी तरफ की जाती, अल्लमहु शदीदुल कुवा, उसको सिखाया है, उसको सिखाता है कौन,
शदीदुल कुवा, बहुत सख्त कुव्वत वाला, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम वो सिखाते हैं आके वही। ज़ू मिर्रतिन, जो बड़े ताकतों वाला है, फस्तवा, बस वो बुलंद हुआ, वहू अबिल उफ़ुक़िल आला, वो आसमान के मशरकी किनारे पर था, थुम्मा दना, फिर वो नज़दीक हुआ, फतदल्ला, फिर वो उतरा, पत उतर आया नीचे, फ़कान क़ाब क़ौसैन औ अदना, तो वो इतना करीब आ गया कि जैसे कमान के दो किनारे हैं उतने फासले पर, ये उससे भी कम, फ़ौहा इला अब्दिही मा औहा, बस उसने वही की अपने बंदे की तरफ जो उसने वही की, मा कज़ब अल फुआद मा रआ, ना झूठ कहा दिल ने जो उसने देखा, अफ़तुमारूनहु अला मा यरा, तुम क्या झगड़ते हो उस पर जो उसने देखा, वलक़द रआहु नज़लतन उख़रा, और यकीनन उसने उसको दूसरी दफ़ा मत देखा, कहाँ पे देखा, इंद सिदरतुल मुंतहा, सिदरतुल मुंतहा के पास, इंदहा जन्नतुल मावा, वो सिदरतुल मुंतहा कहाँ पे है, वो जन्नतुल मावा के नज़दीक है, इज़ यख्शा सिदरत मा यख्शा, जब छुपा रखा था, जब छुपा रहा था सिदरा जो छुपा रहा था, मा ज़ागल बसरु वमा तगा, आँख ने कोई गलती नहीं खाई, वमा तगा, और ना ही वो हद से बड़ी, लक़द रआ मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा, यकीनन उसने देखी अपने रब की बड़ी निशानियों में से। यहाँ पे अल्लाह ताला किसकी बयान करें, पहली बात जो अल्लाह ताला ने कहा अल्लाह ने उसको देखा, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, पहली बात तो अल्लाह ताला ने ये फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से जो कुछ निकलता है वो वही होता है, अपनी मर्ज़ी से आप कुछ भी नहीं कहते, इससे पता चला कि नबी के अपने अल्फाज वो भी वही होते हैं, सुन्नत और हदीस ये भी वही की किस्म है। अच्छा, पहली बात तो ये पता चली, दूसरी बात ये चली कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको देखा, उलमा बयान करते हैं जो सही तफसीर है इसकी, वो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को देखा, और अल्लाह कहते हैं वलक़द रआहु नज़लतन उख़रा, उन्होंने दो दफ़ा देखा, एक दफ़ा कब देखा, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तरतुल वही, वही कुछ देर रुक गई थी, आपको पता है गारे हीरा के बाद कुछ देर वही रुक गई, उसके बाद दोबारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा जा रहे थे खुले मैदान में, तो आसमान में उन्होंने क्या देखा, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अपनी असल शक्ल में, और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है उनके पर काफ़ी फर थे और वो बड़ी कुर्सी के ऊपर बैठे हुए थे, और वो उफ़ुक़ुल आला यानी मशरकी किनारे जहाँ से सूरज तुलू होता है उस किनारे के ऊपर आसमान के ऊपर बैठे हुए थे, और ऑलमोस्ट पूरा आसमान उनके परों से ढंपा हुआ था। तो एक दफ़ा अपनी असल शक्ल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक दफ़ा तब देखा, दूसरी दफ़ा अपनी असल शक्ल में देखा हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को, जो सिदरतुल मुंतहा में जब आप मेराज के पास गए, वो सिदरतुल मुंतहा क्या, ये बेरी का एक दरख्त है, बहुत मुअज़्ज़ज़ और बड़ा मुकर्रम, बड़ा बबरकत दरख्त है, और ये सातवें आसमान पर है, कुछ अहादीस में छठे आसमान का जिक्र है, कुछ में सातवें का जिक्र है, तो उलमा बयान करते हैं कि असल में इसकी जड़ें छठे आसमान पे हैं, लेकिन ये इतना ऊंचा और इतना बड़ा है कि सातवें आसमान तक पहुँचा है, वहाँ पे अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल को दिखाए, आपने देखे और वहाँ पर आपका नूर और हर चीज़, और इसी तरीके से सिदरतुल मुंतहा जो है वहाँ पर जो दरख्त है उसके बहुत सा उसके इर्द गिर्द नूर था, लाइट थी, जिसकी वजह से वो उसने बहुत सी चीज़ों को ढांपा हुआ था। तो अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सी निशानियाँ दिखाई। अफ़रअईतुम लात वल उज़्ज़ा, अल्लाह ने ये सारी चीज़ें बताने के बाद कहा क्या तुमने देखा है लात को और उज़्ज़ा को, यानी ये अल्लाह की इतनी बड़ी बड़ी निशानियाँ हैं, इतनी बड़ी बड़ी मखलूक़ात हैं, और जहाँ पे लात और उज़्ज़ा जिनको तुम अपना गुनाह बना अपना खुदा बना के बैठे हो, लात एक शख्स है और उज़्ज़ा एक देवी थी, व मनात अस्सालिसतुल उख़रा, और मनात ये भी एक देवी का नाम है, तीसरी और आखिरी, तो अल्लाह ने कहा ये तीन, इनकी हकारत, इनकी कमी, ये भी मखलूक, ये एक तरफ है और एक तरफ अल्लाह ताला की इतनी बड़ी बड़ी मखलूक़ात हैं, तुम इनको देखो और इनको देखो, क्या कोई है आपस में कंपैरिजन, कोई कंपैरिजन नहीं। तिलका इज़न क़िस्मतुन, यकीनन ये तकसीम दीज़ा बहुत नाइंसाफ़ी की तकसीम है कि तुम इतनी बड़ी बड़ी मखलूक़ात के खालिक को देख के, सिदरतुल मुंतहा के मखलूक को छोड़ के, जिब्रील के खालिक को छोड़ के, तुम किसको अपनी अपनी जो डेडिकेशन कर रहे हो, माबूद अपना इबादत कर रहे हो, लात मनात उज़्ज़ा को, जो छोटी छोटी मखलूक, हकीर सी मखलूक है। अल्लाह कहते हैं बड़ी नाइंसाफ़ी की तकसीम जो तुमने की है। इन ही इल्ला अस्बा उन समई तुमुहा, ये तो सिर्फ कुछ नाम हैं जो तुमने रख लिए हैं, अंतुम तुमने भी, आबा उकुम और तुम्हारे बाप दादा ने मा अनज़ल अल्लाह बिहा मिन सुल्तान, जिसके लिए अल्लाह ने कोई दलील नहीं नाजिल की। इन यत्तबिउना इल्ला ज़न, वो सिर्फ गुमान की पैरवी करने वाले, असम्पशंस की पैरवी करने वाले, वमा तहवल अनफुस, और उसकी पैरवी करने वाले हैं जो उनका जी चाहता है, ख्वाहिशात है नफ्स की उनको फॉलो करने वाले। वलक़द जाअहुम मिन रब्बिहिमुल हुदा, हालांकि उनके रब की तरफ से उनके पास हिदायत आ चुकी है। अमलिल इंसानी मा तमन्ना, क्या इंसान के लिए वो है जो वो तमन्ना करेगा। फ़लिल्लाहिल आखिरतु वल उला, बस अल्लाह ही के लिए आखिरत भी है और दुनिया भी है। वकम मिन मलकिन फिस समावाति वल अर्ध, और कितने फरिश्ते आसमान में, फिस समावाति आसमान में फरिश्ते, ला तुगनी शफाअतुहुम शैआ,
उनकी सिफारिश उनको कुछ भी फ़ायदा नहीं दे सकती, इल्ला मिन बादी अन यअज़न अल्लाह, सिवाय इसके कि अल्लाह ने उनको इजाज़त दी। इतनी बड़ी बड़ी मखलूक, फरिश्ता जिब्रील, ये जो इसराफील, इतनी बड़ी बड़ी अल्लाह की मखलूकत हैं, आप हैरान इमेजिन नहीं कर सकता इंसान। अल्लाह कहते हैं ये अल्लाह के सामने सिफारिश भी नहीं कर सकते, इनकी इतनी कमी है। तो ये लात मनात उज़्ज़ा क्या चीज़ है? कुछ भी नहीं। अल्लाह की इजाज़त के बगैर ये सिफारिश नहीं कर सकते, और जिसके लिए अल्लाह चाहेगा उसके लिए सिफारिश होगी, वयरदा, और जिसको अल्लाह पसंद करेंगे उसके लिए सिफारिश होगी। इन्नल्लज़ीना ला यूमिनून बिल आखिरा, बेशक वो लोग जो आखिरत पे ईमान नहीं लाते, लयुसम्मूनल मलाइकता तस्मियतल उनसा, वो फरिश्तों के औरतों वाले नाम रखते हैं। कुफारे मक्का उनको औरत समझे, औरतें समझते थे। वमा लहुम बिही मिन इल्म, उनके पास इसका कोई इल्म नहीं। इन यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना, वो तो सिर्फ गुमान की पैरवी करने वाले हैं। व इन्ना ज़न्ना ला युग़नी मिनल हक़ शैआ, लेकिन जो गुमान है हक के सामने वो कोई फ़ायदा नहीं देता, फजूल है। फ़अअरिद, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे एराज़ कीजिए। अम्मन तवल्ला, हर उस शख्स से जो आपसे मुंह फेरे, आप मुंह फेरिए हर उस शख्स से जो मुंह फेरता है हमारे जिक्र से। वलम युरिद इल्ला हयात दुनिया, और वो सिर्फ दुनिया की ज़िंदगी चाहता है। ज़ालिका मबलगुहुम मिनल इल्म, दुनिया की ज़िंदगी सिर्फ चाहता है, ये उनके इल्म की इंतहा, यानी उनकी अक्लमंदी और उनकी इल्म की इंतहा बस यहाँ पे है कि उन्होंने समझा दुनिया ही सब कुछ है। इन रब्बका हुवा आलम, बेशक तुम्हारा रब ज़्यादा जानता है। बिमन वल्ला अन सबीलिही, जो उसके रस्ते से गुमराह हो गया। वहुवा आलम बिमन इहतदा, और वो खूब जानता है उसे जिसने हिदायत पाई। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, अल्लाह के लिए आसमान और ज़मीन में जो कुछ है। लियज़ी अल्लज़ीना असाऊ, ताकि वो बदला दे उन्हें जिन्होंने बुराई की। बिमा अमिलू, जो उनके अमाल की वजह से है। वयज़ी अल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना, और वो जजा दे उन लोगों को नेकी और भलाई के साथ, नेकी भलाई के साथ उनको जजा दे जिन लोगों ने अच्छे अमल किए। जिन्होंने बुराई की है अल्लाह ताला उनके बुरे अमाल की, उनको जजा दे। अल्लज़ीना यज्तनिबूनल कबाइरा, नेकी और भलाई की बात करने के बाद अल्लाह फरमाते हैं वो लोग नेकी करने वाले, भलाई के साथ नेकी करने वाले वो कौन हैं? जो लोग बचते हैं कबाइरल इस्मी, कबीरा गुनाहों से। वल्फवाहिशा, बेहयाई के कामों से। इल्ला लमम, सिवाय छोटे गुनाह, ऑब्वियसली छोटे गुनाहों से इंसान बच नहीं सकता। इन रब्बका वासिउल मग़फिरा, इसीलिए अल्लाह ने कहा एक्सेप्शन है, छोटे गुनाह अल्लाह ताला माफ़ कर देते हैं। हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बंदा जो है वो फर्ज नमाज अदा करता है तो अल्लाह ताला एक नमाज की दूसरी नमाज के दरमियान जो है उसमें उसके गुनाहों को माफ़ कर देते हैं, लेकिन ये छोटे गुनाह होते हैं। तो छोटे गुनाह इंसान से होते रहते हैं, लेकिन अल्लाह उनको इंसान की नेकियों की वजह से माफ़ करते रहते हैं, लेकिन बड़े गुनाहों के लिए इंसान को तौबा की ज़रूरत होती है। तेरा रब बहुत वसी मगफ़रत वाला है। हुवा अअलमु बिकुम, वो खूब जानता है तुम्हें। इज़ अनशअकुम मिनल अर्दी, जब उसने ज़मीन से तुम्हें पैदा किया। वह इज़ अंतुम अजिन्नतुन, और जब तुम माओ के पेटों में थे। फ़ी बुतूनी उम्महातिकुम, माओ की पेटों में जब तुम बच्चे की सूरत में थे। फ़ला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपनी पाकिजगियाँ बयान न करो। हुवा अअलमु बिमन इत्तका, वो अल्लाह खूब जानता है कि कौन ज़्यादा डरने वाला है। अपने आप की पाकिजगी बयान करना, जी हम बड़े नेक हैं, हम बड़े अच्छे हैं, अल्लाह कहते हैं इसकी ज़रूरत नहीं, अल्लाह को खूब पता है जो नेक है और जो बदकिरदार है। अफ़राइता, क्या तूने देखा। अल्लज़ी तवल्ला, उस शख्स ने जिसने मुंह फेर लिया। वह अता क़लीलन, जब स्पेंड किया तो बहुत थोड़ा सा स्पेंड किया। वह अकदा, और उसने बंद कर दिया। अइंदहु इल्मुल ग़ैबी, क्या उसके पास इल्मुल ग़ैब है। फ़हुवा यरा, जो तो वो देख रहा है। अमलम युनब्बा बिमा फी सुहुफ़ मूसा, क्या उसके पास क्या वो खबर नहीं दिया गया वो जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़े में था। अल्लाह ताला मुशरिकीन की बात कर रहे हैं, जनरल बात कर रहे हैं। बाज़ उलमा ने बयान किया फ़लाँ फ़लाँ शख्स से मुराद है, लेकिन सही बात यह है कि अमूमी तौर पर अगर वो हो भी तो बाकी लोग भी शामिल हैं इसमें। वो लोग जो बंदा रूगरदानी करता है अल्लाह ताला की आयात से, और बहुत कम खर्च करता है, बल्कि कुछ भी नहीं खर्च करता बाज़ औक़ात, और इसी तरीके से वो दावा करता है कि जैसे उसके पास इल्मुल ग़ैब, उसको बड़ा चीज़ों का पता है। अल्लाह कहते हैं क्या इसके पास वो खबर नहीं पहुँचाई गई जो मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में थी। वह इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में। अल्लज़ी वफ़ा, जिसने अपने अहदों को पूरा किया, जिसने वफ़ा की। अल्लाह तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़रा, क्या खबर कि कोई बंदा कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठा सकेगा। वह अल्लैसा लिल्इंसानि इल्ला मा सअ, और इंसान के लिए सिर्फ वो है जो उसने कोशिश की। वह अन सअयहू सौफ़ युरा, और अनकरीब उसकी कोशिश उसको दिखाई जाएगी। क़यामत के दिन वो अपनी कोशिशों को देख लेगा, और इंसान को सिर्फ वही मिलेगा जो इंसान अपने लिए करता है। सुम्मा युज़ाहुल जज़ा अल औफा, फिर उसे बदला दिया जाएगा, पूरा पूरा बदला। व अन्ना इला रब्बिकल मुंतहा, और ये कि आपके रब की तरफ ही इंतहा है, एंड हमेशा हमारे रब की तरफ ही होगा। व अन्नहु हुवा अदहक व अबका, वही अल्लाह है जो हंसाता है और वही रुलाता है। रुलाने वाला और हंसाने वाला कौन है? वो अल्लाह की ज़ात। व अन्नहु हुवा अमात व अहया, वही है जो मारता है और वही जो ज़िंदगी देता है। व अन्नहु खलक ज़ौजैन अज़्ज़कर वल उन्सा, वही ज़ात है जिसने पैदा किए जोड़े मर्द और औरत। मिन नुतफतिन, किससे? नुतफे से, पानी के कतरे से। इदा तुमना, जब तुमने डाला, जब वो डाला जाता है, किधर डाला जाता है?
औरत के रहम के अंदर जब वो जो मनी का कतरा है वो उसमें डाला जाता। वह अन्न अलैहि नशअत अलउखरा, और उसी के ऊपर है दोबारा जी उठना, यानी अल्लाह ने दोबारा ही वही ज़ात तो में दोबारा भी उठाएगी। वह अन्नहु हुवा अग़ना व अक़ना, और वही है उसने गनी किया और वही है जिसने सरमायादार बनाया, यानी जिसने गनी भी किया और वही जो सरमाया भी अता करता है इंसान को। वह अन्नहु हुवा रब्बु शेरा, और यही वो रब है जो शेरा का रब है। शेरा कौन है? ये सितारा था जिसकी पूजा करते थे, तो अल्लाह ने कहा वो शेरा का भी रब है, वो सितारों का भी रब है। वह अन्नहु अहलक आदन अलउला, और वही है जिसने हिला किया पहली कौम आद को। पहली कौम आद से मुराद क्या है? जिनकी तरफ हज़रत हूद अलैहि सलातो वसलाम को भेजा गया। वह समूदा, और दूसरी कौम आद कौन है? वो समूद है, कौम समूद, उसको भी आदे सानी कहते हैं क्योंकि उनकी जगह एक ही थी। फमा अबका, बस उसने कुछ भी बाकी ना छोड़ा, सबको ख़त्म कर दिया, तबाह कर दिया। व कौम नूह मिन कबल, और कौम नूह जो इससे भी पहले थी, इन्नहुम कानू हुम अज़लमा, बेशक वो थे बड़े ज़ालिम, व अतगा, और बहुत सरकश थे। वल मुतफिकात अहवा, और उल्टने वाली बस्तियाँ उसने उनको दे मारा। कौन सी बस्तियाँ? इससे मुराद हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बस्तियाँ जिनको अल्लाह ने उल्टा के दे मारा था। फ़गश्शा हा मग़श्शा, तो उसको ढांप लिया जिसने ढांप लिया। अल्लाह ताला ने उनकी जो बस्तियों को ऊपर से आसमान से उठा के नीचे मारा और ऊपर से पत्थरों की बारिश मारी, उनको ढांप लिया अजाब से। फबी अय आला रब्बिका, बस तुम किस अपने रब की नेमतों में तथमारा शक करोगे, तुम अल्लाह की किन किन नेमतों में तुम शक करोगे। हादा नज़ीरु मिनन नुज़रिल उला, ये एक डराने वाला है। मिनन नुज़रिल उला, पहले डराने वालों में से, पहले भी रसूल आए डराने वाले, ये उन्हीं में से एक रसूल है। अज़ीफ़तिल आज़िफ़ा, करीब आ गई, करीब आने वाली। कौन सी? यौमुल आज़िफ़ा, जिसका पहले भी हम जिक्र कर चुके हैं, क़यामत का नाम, जो करीब आने वाला दिन। लैस लहा मिन दूनिल्लाहि काशिफ़ा, अल्लाह के अलावा कोई ज़ात नहीं उसको दूर करने वाली। अफ़ मिन हादल हदीस ताजबून, क्या तुम इस बात से ताज्जुब करते हो? किस बात से? यानी ये क़यामत की बात पर ताज्जुब करते हो, हैरान होते हो जो करीब आने वाली है। वतदहकून वला तबकून, तुम हंसते हो और तुम रोते नहीं। وَأَنْتُمْ سَامِدُونَ, और तुم غفلت میں پڑے ہوئے ہو। فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا, لیکن اے مسلمانوں تم یہ نہ کرو, تم اللہ کے لیے سجدہ کرو اور اسی کی عبادت کرو۔ تو یہاں پہ سورۃ النجم ختم ہوئی, آگے سورۃ القمر ہے, یہ مکی سورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اقتربت الساعۃ, قریب آ گئی قیامت۔ وانشق القمر, اور چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ تو اس سے بعض علماء نے حدیث میں ثابت کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک معجزہ آپ نے دکھایا کہ چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ بعض لوگ جو اس کا انکار کرتے ہیں وہ مراد یہ لے رہے ہیں کہ اقتربت الساعۃ وانشق القمر, کہ وہ معجزہ نہیں پیش آیا, جو خاص طور پہ معجزے کے انکاری لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں اصل میں اس سے مراد قیامت کا دن۔ قیامت کے دن جب قیامت قائم ہوگی تو اس ٹائم چاند پھٹ جائے گا, تب بھی پھٹ جائے گا, ایسی بات ہے۔ لیکن حدیث میں بہت سی تفصیلات موجود ہیں جس میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واقعی اللہ تعالیٰ کے حکم سے معجزہ دکھایا اور دو جو ہے چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ بعض لوگ کہتے ہیں آپ نے اشارے سے, اپنے انگشت کے اشارے سے, انگلی کے اشارے سے دو ٹکڑے کر دیا۔ یہ چیزیں ثابت نہیں ہیں, نہ ایسا ہوا, بلکہ اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے سب کچھ ہوا۔ تو ہمیں ایگزیجریٹ کرنے کی, فضول میں اپنی طرف سے چیزیں ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ ایئر, اور اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی کمال نہیں ہے, کیونکہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ کوئی بھی نبی اپنی مرضی سے کوئی معجزہ نہیں دکھاتا۔ وہ کیا کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم ہے, میرے اختیار میں تو کچھ معجزہ نہیں دکھانے والا۔ اگر وہ دیکھتے ہیں, وَإِن يَرَوْا آيَةً, اگر وہ کوئی نشانی دیکھتے ہیں, يُعْرِضُوا, وہ منہ پھیر لیتے ہیں۔ وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ, اور وہ کہتے ہیں یہ ہمیشہ سے چلتا ہوا جادو ہے۔ اللہ کے رسول نے جب چاند دو ٹکڑے کر کے دکھایا, انہوں نے کہا یہ تو جادو ہے, یہ تو پرانا جادو ہے۔ وَكَذَّبُوا, انہوں نے جھٹلایا۔ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ, اور اپنی خواہشات کی پیروی کی۔ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌّ, اور ہر کام کا وقت مقرر ہے, یعنی ہر کام کا ایک اینڈ ہے, کر لیں جو کرنا ہے, اینڈ ہو جائے گا اور ان کو پتہ چل جائے گا۔ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ, اور تحقیق ان کے پاس آ گئیں وہ خبریں جن میں عبرت ہے۔ حِکْمَةٌ بَالِغَةٌ, وہ کامل عقل والی باتیں ہیں, کامل دانش مندی ہے۔ فَمَا تُغْنِي النُّذُرُ, تو نہیں اٹھایا, نہیں فائدہ اٹھایا ڈرانے, تو تم نے نہیں فائدہ اٹھایا ڈرانے والوں میں سے, یعنی جو جنہوں نے ڈرایا اسے تم نے کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا۔ یہ تو بڑی دانش مندی کی باتیں تھی, عقل کی باتیں تھیں۔ حکمت بالغۃ فما تغنی النذر, یہ حکمت بالغہ, کامل دانش مندی کی باتیں ہیں۔ فما تغنی النذر, تو نہیں فائدہ دیا ڈرانے والوں نے, یعنی انبیاء کے ڈرانے والوں سے جو لوگ تھے انہوں نے کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا۔ وہی والی بات ہوگی, لیکن یہاں پہ مراد فائل ہیں, یعنی ڈرانے والوں نے کوئی فائدہ نہیں دیا۔ فتول عنہم, سو تم منہ پھیر لو ان سے۔ یوم یدعو الداعی, جس دن بلائے گا ایک بلانے والا۔ الی شیء نکر, اے الی شیء نکر, ایک بہت ہی ناپسندیدہ چیز کی طرف, عذاب کی طرف۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ, ایک جب انسان قبروں سے نکلیں گے, ایک تو پہلی بات ہے سور پھونکا جائے گا۔ جب سور پھونکا جائے گا, جیسے ہم پہلے پڑھ گئے, تو قبریں پھٹیں گی۔ یوم تشقق الارض عنہم سراعا, تو لوگ بھاگتے ہوئے نکلیں گے۔ جب بھاگتے ہوئے نکلیں گے تو کدھر جائیں گے؟
तो अल्लाह की तरफ से एक मुनादी होगा बुलाने वाला, वो उनको पुकारेगा, तो लोग उस आवाज़ की तरफ मजबूर होकर भागना शुरू कर देंगे, सारे उसकी तरफ भाग रहे होंगे। तो अल्लाह कहते हैं जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा किसकी तरफ, एक अजाब की तरफ, एक नापसंदीदा चीज़ की तरफ। खुशान अबसारहुम, उनकी आंखें झुकी हुई होंगे। यखरुजून मिनल अजदासी, वो निकलेंगे कब्रों से। कअन्नहुम जरादुम मुंतशिर, जैसा कि बिखरी हुई टड्डियाँ होती हैं, टड्डी होते हैं ना, जराद होते हैं ये जो ग्रास होपर्स होते हैं, जिस तरीके से ये जब निकलते हैं किसी जगह से तो कैसे फैल जाते हैं, अल्लाह कहते हैं इस तरीके से ज़मीन से कब्रों से निकल के फैल जाएंगे और भागेंगे किसी तरफ जहाँ पर उनको बुलाया जा रहा है। मुहतईन इलद्दा, लपकते हुए पुकारने वाले की तरफ भाग रहे होंगे, उसकी तरफ जो पुकार रहा होगा। यकूल उल काफिरूना, काफिर उस वक्त कहेंगे हादा यौमुन आसिर, आज का दिन तो बड़ा सख्त दिन है। कज़बत क़ब्लहुम, इनसे पहले झुटलाया कौम नूहिन, कौम नूह ने। फ़कज़बू अब्दना, उन्होंने हमारे बंदे को झुटलाया, नूह को झुटलाया। वक़ालू मजनूनुन, और कहा ये मजनून है, दीवाना है। वज़दुजिर, और उसको बहुत डराया और धमकाया। फ़दआ रब्बहू, उसने अपने रब से दुआ की अन्नी मगलूबुन फ़ंतसिर, के अल्लाह मैं मगलूब हो गया हूँ, बस मेरी मदद कर, मेरा इंतकाम ले। फ़फ़तहना अबवाब अस्समाई, हमने आसमान के दरवाजे उन पर खोल दिए, किस चीज़ के, बिमा इम मुनहमिर, बहुत ज़्यादा बरसने वाले पानी से, आसमान से पानी बरसना शुरू हो गया, बारिशें शुरू हो गई, तूफान आना शुरू हो गया। वफज्जरनल अर्ज़ उयूनन, और हमने जारी कर दी ज़मीन में चश्मे। फल्तकल माउ, तो पानी आपस में मिल गया, अला अम्रिन क़द कुदिर, उस काम पर मिल गया जो काम पहले से मुकर्रर हो चुका था। अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाना शुरू कर दिया, ज़मीन से चश्मे फूटना शुरू हो गए, और आसमान और ज़मीन का पानी इकट्ठा मिल गया और एक सैलाब की शक्ल ले ली। और अल्लाह ने कहा किस हुक्म पर, किस काम पे वो मामूर हो गया, जिसका अल्लाह ने उनको हुक्म दिया था। वह हमलनाहु अला ज़ाती अलवाहिन वदुसुर, और हमने उनको सवार किया हज़रत नूह को, किसके ऊपर, ऐसी कश्ती पर जो तख्तों वाली थी और कीलों वाली थी। तजरी बि आयुनिना, जो हमारी आंखों के सामने चल रही थी। जज़ाअन लिमन कान कुफिर, उसके बदले के लिए जिसकी नाकदरी की गई थी, यानी अल्लाह ने उनको बदला दिया गया, किसकी नाकदरी की गई थी, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की नाकदरी की गई थी और उनके वही की नाकदरी की गई थी। अल्लाह ने कहा उनकी जजा ये थी, उसी बंदे की जजा अल्लाह ने ये दी कि अल्लाह ने उसको कश्तियों वाली चीज़ कश्ती पर सवार कर दिया। वलक़द तरकना आयतन, और हमने यकीनन रहने दिया उसमें एक निशानी। फ़हल मिन मुद्दकिर, तो क्या है कोई बंदा इससे नसीहत हासिल करने वाला। फ़कैफ़ कान अज़ाबी, कैसा था मेरा अज़ाब। वनुज़ूर, मेरा डराना। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन, और यकीनन हमने कुरान मजीद को आसान कर दिया। लिज़िक्री, नसीहत के लिए। फ़हल मिन मुद्दकिर, तो क्या है कोई बंदा नसीहत पकड़ने वाला। कज़्ज़बत आदुन, आद ने झुटलाया। फ़कैफ़ कान अज़ाबी वनुज़ूर, तो कैसा था मेरा अज़ाब और कैसा था मेरा डराना। इन्ना अरसलना अलैहिम रीहन सरसरा, हमने उनके ऊपर तेज़ हवा और आंधी भेजी। फ़ी यौमि नहसिन, एक मनहूस दिन की में, मुस्तमिर, जो चलती जा रही थी, ना रुकने वाली हमने आंधी हमने भेजी। तंजीउन नासा, वो उखाड़ फेंकती थी लोगों को, यानी उनके बड़े बड़े कौमें आ, तो बहुत बड़ी बड़ी कुवत थी ना, तो अल्लाह कहती हैं वो इतनी बड़े थे कि वो आंधी जो है, अल्लाह ने हवा, अब हवा देखें छोटी सी है, हवा को आमतौर पे बहुत लाइट लिया जाता है, एयर तो हर जगह होती है। अल्लाह कहते हैं इतनी बड़ी मखलूक को अल्लाह ने आंधी भेजी, और वो आंधी इतने बड़ी बड़ी कौम को, इतने बड़े बड़े जो थे जिस्म और जुस्से वाले थे, उनको उखाड़ फेंकती थी। कैसे फेंकती थी, कअन्नहुम अअजाज़ु नखलिम मुनक़िर, वो जड़ से उखड़ी हुई खजूर की तना उनको उठा के फेंकते थे, जैसे खजूर का तना है जो हवा से उखड़ जाता है और उठा के आंधी उसको दूर फेंक देती है। अल्लाह कहते हैं बिल्कुल इस तरीके से मन उठा के दूर फेंक देते। फ़कीफ़ कान अज़ाबी वनुदूर, तो फिर कैसा था मेरा अज़ाब और कैसा था मेरा डराना। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन, और यकीनन हमने कुरान मजीद को आसान कर दिया। लिज़िक्री, नसीहत के लिए। फ़हल मिन मुद्दकिर, तो है कोई नसीहत हासिल करने वाला। कज़्ज़बत समूद बिन्नुज़ुर, इसी तरीके से कौम समूद ने भी डराने वालों को झुटलाया। फ़क़ालू अबशरम मिन्ना वाहिदन नत्तबिउहू, उन्होंने कहा क्या हम अपने में से एक बशर की पैरवी करें। इन्ना इज़ल लफ़ी ग़लालिन वसुऊर, उस वक्त हम अलबत्ता बहुत गुमराही में होंगे और बेवकूफ़ी के अंदर होंगे अगर हमने ये काम किया। अउल्किया ज़िक्रु अलैहि मिन बैनिना, क्या हमारे दरमियान इसी के ऊपर ही जिक्र डाला गया। बल हुआ कज़्ज़ाबुन अशिर, बल्कि ये तो झूठा आदमी है और अपने आप को पसंद करने वाला है, खुद पसंद आदमी। सया अलमून गदन, अल्लाह कहते हैं अनकरीब वो जान लेंगे कल, मिनल कज़्ज़ाब, मनिल कज़्ज़ाब, कौन है झूठा और कौन है खुद पसंद। अल अशर, इन्ना मुरसिलुन्नाकत फितनतल्लहुम, हम भेजने वाले हैं उनमें ऊँटनी को आजमाइश के तौर पे उनके लिए। फ़र्तकिबहुम वस्तबिर, तो सो आप इंतज़ार कीजिए उनका और सब्र कीजिए, इंतज़ार करें, हमने ऊँटनी भेज दिया, अब इनका काम तमाम होने वाला है। वनब्बिहुम अन्नल माअ क़िस्मतुम बैनहुम, और इन्हें ख़बर दे दीजिए कि पानी तकसीम कर दिया गया है उनके दरमियान, यानी पानी हम पहले भी पढ़ चुके हैं, एक दिन ऊँटनी का पानी का पीने और एक दिन आपका, यानी कुछ वक्त आपने पानी पीना है और कुछ वक्त उसने आप पीना है, जब वो पानी पी रहे होगे उसे उस वक्त आपने पानी नहीं पीना। कुल्लु शिरबिन मुहतबर, हर एक को अपने पानी की बारी पर हाजिर होना है। फ़नादौ साहिबहुम,
तो उन्होंने पुकारा अपने साथी को, इसके बारे में आगे जिक्र आएगा, सबसे बदतरीन बंदा था उसको उन्होंने आवाज़ दी, उसको बुलाया। फतआता, उसने दरस उसने जो है वो सरकशी की। फ़ाकर, और उसने क्या किया, उसकी टांगे काट दी, कुंचे काट दी। फ़कैफ़ कान अज़ाबी, तो कैसा हुआ था मेरा अज़ाब, व नुज़ूर, और कैसा था मेरा डराना। इन्ना अरसलना अलैहिम सैहतन वाहिदा, हमने भेजी उनके ऊपर एक चीख को, एक धमाके को जो एक ही था। फ़कानु कहशीमिल मुहतज़िर, तो वो हो गए रोंदी हुई बाढ़ की तरह। कहशीमिल मुहतज़िर, मुहतज़िर कहते हैं बाढ़ को, और हशीम कहते हैं उन पत्तों को जो बाढ़ से गिरते हैं और वो जानवरों के पैरों के नीचे कुचले जाते हैं। जो बाड़ लगाई जाती है ना जानवरों के इर्द गिर्द, बाज़ूकात अगर आप देखें तो झाड़ियों की बाड़ लगाई जाती है, तो उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसमें से पत्ते गिरना शुरू हो जाते हैं। वो जब पत्ते गिरते हैं तो जानवर जो है, क्योंकि बाड़ के अंदर होते हैं, वो उनके ऊपर चढ़ते हैं, तो वो चूरा बनना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह कहते हैं उनकी हालत हमने इस तरीके से कर दी थी। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन, और यकीनन हमने कुरान मजीद आसान कर दिया। लिज़्ज़िक्री, नसीहत के लिए। फ़हल मिन मुद्दकिर, तो क्या कोई है नसीहत हासिल करने वाला। कज़्ज़बत क़ौम लूत बिन नुज़ुर, कौम लूत ने झुटलाया डराने वालों को। इन्ना अरसलना अलैहिम हासिबन इल्ला आल लूत, जब हमने भेजी उनके ऊपर पत्थरों की आंधी, सिवाय लूत अलैहिस्सलाम की फैमिली के, उनके अहले खाना के। नजैनाहुम बिसहर, हमने उनको बचा लिया सुबह सवेरे। आपको पता ना उनके सुबह के टाइम उनके ऊपर अजाब आया था। नेमतम मिन इंदिरा, फजल फरमा के अपनी तरफ से। कदाली का नज़ीमन शकर, इसी तरीके से हम जजा देते हैं हर उस बंदे को जो शुक्र करने वाला है। वलक़द अंदरहुम बतशतना, और यकीनन लूत अलैहिस्सलाम ने हमारी पकड़ से उनको डराया। फतमारू बिन नुदुर, लेकिन क्या करने लगे, वो शक करने लगे उसमें, वो डरने लगे डराने वालों के साथ, उस जो जिस चीज़ से उनको डराया गया था वो उसमें झगड़ने लगे और उसमें शक करने लगे। वलक़द रावदूहु अन ज़ैफिही, और यकीनन उन्होंने लूत अलैहिस्सलाम के सामने उनको बुरी नीयत के साथ लेना चाहा। अल्लाह माफ़ करे, इतने गंदे हो गए चुके थे। आपने पीछे वाकयात अल्लाह ने वैसे भी बयान किया, लेकिन मज़ीद तफसील उसके अंदर ये है कि जब लूत अलैहिस्सलाम ने उनको रोक दिया तो कुछ ऐसे थे जो ज़बरदस्ती जो है उनके घर पर चढ़ना शुरू हो गए। पीछे से उन्होंने घर में चढ़ा, उन्होंने कहा लूत नहीं देगा हमें, ये मेहमान अपने हमारे हवाले नहीं करेगा, हम खुद ही ले लेंगे। वो खुद चढ़ना शुरू हो गए उनके घरों के अंदर। फतमसना आयुनहुम, हमने उनकी आंखों को मिटा दिया, अल्लाह ने उनको अंधा कर दिया। उसी वक्त जो ऊपर चढ़े थे, जो उन फरिश्तों की तरफ बढ़ने की कोशिश की, उन्होंने पीछे से दीवार को फलांग कर घर में दाखिल होने की कोशिश की कि किसी तरीके से उनको पकड़ लें, तो अल्लाह कहते हैं हम उनकी आंखों को अंधा कर दिया। फदूक वादाबी व नुदुर, बस चखो मेरा अजाब और मेरा डराना। वलक़द सब्बहहुम बुकरतन, और यकीनन सुबह आ गई उनके ऊपर, सुबह सवेरे अदाबन, सुबह आ गया, सुबह सवेरे उनके ऊपर क्या आ गया, अदाबन, अदाब मुस्तकिर, जो हमेशा रहने वाला अजाब था। फदूक अदाबी व नुदुर, बस चखो तुम मेरा अजाब और मेरा डराना। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्री फ़हल मिन मुद्दकिर, तो हमने कुरान मजीद को नसीहत के लिए आसान बनाया, आसान कर दिया, तो क्या है कोई बंदा जो नसीहत हासिल करने वाला। वलक़द जाअ आल फ़िरऔन नुदुर, और यकीनन आए फ़िरौन के पास नुज़ुर, डराने वाले रसूल। कज़्ज़बू, उन्होंने झुटलाया भी आयातिना, हमारी आयात को। कुल्लिहा, तमाम की तमाम। फ़अख़ज़नाहुम, हमने उनको पकड़ा। अख़्ज़ अज़ीज़िन मुक़्तदिर, ऐसे मज़बूत साहिब कुदरत वाले की पकड़ की तरह हमने उनको पकड़ा। कुफ़ारुकुम खैरुम मिन उलाइकुम, क्या तुम्हारे काफिर बेहतर हैं उनसे। अम लकुम बराअतुन, या तुम्हारे लिए कोई माफ़ीनामा है। फिर ज़ुबुर सहीफ़ों में अल्लाह कहते हैं ये इतने बड़े बड़े काफिर आए, इनको अल्लाह ने तबाह कर दिया, तुम काफिर हो, क्या तुम उनसे बेहतर हो, क्या अल्लाह ने तुम्हारे साथ कोई मामला नहीं करना ऐसा, ये तुम्हारे पास कोई अल्लाह ताला की तरफ से एक एक्सेप्शन का सर्टिफिकेट मौजूद है कि अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ करने वाले हैं। सहीफ़ों में, पुरानी किताबों के अंदर तुम्हारे लिए कोई अल्लाह ने एक्सेप्शन मेंशन की हुई, ऐसी बात नहीं। अम यकूलून नहनु जमीउन मुंतसिर, क्या वो कहते हैं हम एक जमात हैं बदला लेने वाले। सयुहज़मुल जमउ, अनकरीब शिकस्त खाएगी उनकी जमात। वयुवल्लून दुबर, और वो भाग जाएंगे पीठ फेर कर। बलिस्साअतु मौइदुहुम, बल्कि क़्यामत उनके वादे का वक्त है। वस्साअतु अदहा व अमर, और क़्यामत वो बड़ी सख्त और बड़ी तलख है। यानी उन्होंने कहा कि हम अनकरीब बदला लेने वाले, हम सब हमला करने वाले हैं, हम लोग इनको मुसलमानों को देख लें। अल्लाह कहते हैं अपने जमात, अपने लश्करों को इकट्ठा कर लो, अनकरीब तुम्हारे लश्करों को अल्लाह ताला तबाह कर देंगे। अच्छा, अजीब बात यह है कि देखें, ये मक्की सूरत है, ये मक्की सूरत है। मक्की सूरत के अंदर अल्लाह ताला ने इनको बता दिया कि ये काफिर जो हैं, ये पहले से प्लानिंग कर रहे थे कि जिस तरीके से मुसलमान बढ़ते जा रहे हैं, हमें हो सकता है इनको ख़त्म करना पड़े, इनके ऊपर हमला करना पड़े। तो अल्लाह ने कहा तुम अपने जितने भी लश्कर इकट्ठे कर लो, जो मर्ज़ी हो जाए, अल्लाह ताला तुम्हें हिलाक करने वाले और अल्लाह तुम्हें शिकस्त देने वाले हैं। तो इस आयत से मुसलमानों को एक पेशीन गोही मिल गई कि जो अगली जंग होगी हमारी काफिरों के साथ, उसमें अल्लाह ताला हमें क्या करेंगे, फतह अता करेंगे। और अल्लाह ने कहा कि ये काफिर जो हैं, ये पीठ फेर कर भाग जाएंगे। इन्नल मुजरिमीन फ़ी ज़लालिन व सुरूर, यकीनन मुजरिम गुमराही में है और जहालत में है। यौमा युसहबून फ़िन्नारि अला वुजूहिहिम, जिस दिन वो अपने मुंह के बल जहन्नुम में घसीटे जाएंगे।
ذوقوا مس سقر, اور ان سے کہا جائے گا جہنم کے لگنے کا مزہ چکھو, آگ کے لگنے کا مزہ چکھو. انا کل شیء خلقناہ, بے شک ہم نے ہر چیز کو پیدا کیا, بقدر ایک اندازے کے مطابق. وما امرنا الا واحدۃ, اور نہیں ہمارا حکم مگر صرف ایک, کلمح بالبصر, جیسے آنکھ کا جھپکنا ہے. یعنی ہم نے جب بھی کوئی معاملہ کرنا ہوتا ہے تو ہمارے لیے اتنا آسان ہے جس طریقے سے آنکھ کو جھپکا جاتا ہے. ولقد اہلکنا اشیاعکم, اور ہم نے تمہارے جیسے لوگوں کو تباہ کر دیا. فہل من مدکر, تو کیا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. وکل شیء, اور ہر بات, فعلوہ, جو انہوں نے کی ہے, جو وہ کرتے ہیں, باتیں بناتے ہیں, فی الزبر, صحیفوں میں لکھی جا چکی ہے. وکل صغیر وکبیر مستطر, اور ہر چھوٹی اور بڑی چیز, ہر چھوٹا اور بڑا عمل, سب کچھ لکھا جا چکا ہے. ان المتقین فی جنات ونہر, بے شک متقین جنتوں میں ہوں گے اور نہروں میں ہوں گے, باغات والی جنتوں میں اور اس طریقے سے نہروں میں ہوں گے. فی مقعد صدق, سچائی کے مقام میں, عند ملیک مقتدر, بادشاہ کے پاس جو بڑا ہی صاحب قدرت ہے. یعنی بادشاہ کون مراد ہے؟ اللہ تعالیٰ کے پاس, جو بڑی قدرت والا ہے. اس کے پاس قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کے پاس ہوں گے. اسے پتہ چلا کہ جنتیں جو ہے وہ اللہ کے پاس ہیں اور جہنم اللہ سے دور ہے. یعنی ویسے تو اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے کیسے دور ہو جائے, لیکن اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کو اپنے سے زیادہ قریب کیا بنسبت اس کے. ویسے کہ حدیث میں آتا ہے, میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی ذکر کیا تھا, کہ جو جنت ہے وہ اوپر کی طرف ہے, اور جنت الفردوس جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا, جنت الفردوس کی جو چھت ہے وہ اللہ کا عرش ہے, جبکہ جہنم وہ گڑے کی طرف ہے. تو جنت جو ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے قریب کی ہے اپنے بندوں کے لیے. سورۃ الرحمن, یہ مدنی سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے. الرحمن, اللہ تعالیٰ یعنی رحمان. علم القرآن, اس نے سکھایا قرآن. خلق الانسان, اس نے انسان کو پیدا کیا. علمہ البیان, اس کو بات کرنا سکھایا. الشمس والقمر بحسبان, سورج اور چاند ایک حساب سے گردش میں ہے, یعنی اپنے حساب کے مطابق وہ گردش کر رہے ہیں. والنجم والشجر یسجدان, اسی طریقے سے ستارے اور درخت وہ سجدہ کر رہے ہیں اللہ کو. لیکن کیسے کر رہے ہیں؟ جیسے ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, ان کا سجدہ کرنا, ان کی تسبیح کرنا, ہمیں اس کا پتہ نہیں, ہمارے علم نہیں, لیکن سب کے سب سجدہ کرنے والے. والسماء رفعها, اور آسمان, اس نے اسے بلند کیا. ووضع المیزان, اور ترازو رکھا, اللہ نے میزان قائم کیا, ترازو رکھا. اس سے مراد بعض علماء نے کہا بیلنس رکھا, یعنی ہر چیز کے اندر بیلنس موجود ہے آسمان اور زمین کے اندر. یہ بھی مراد ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ یہ بھی مطلب ہے کہ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ اپنا میزان قائم کریں گے اور وہاں پہ ڈیڈز کو بیلنس کیا جائے گا. اللہ تطغوا فی المیزان, کہ تم حد سے نہ تجاوز کرو, تم حد سے نہ بڑھو. فی المیزان, میزان میں. تو علماء نے بیان کیا, جیسے اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین میں ایک بیلنس قائم کیا ہے, تو انسانوں کو بھی یہ حکم ہے کہ جو تم ترازو ہے, جو تمہارے بیلنسز ہیں, ان کو بھی تم خراب نہ کرو. تول ماپ تول کے اندر کمی نہ کیا کرو. واقیم الوزن, اور قائم کرو وزن کو بالقسطی, انصاف کے ساتھ. ولا تخسر المیزان, اور نہ تم کم کیا کرو تولنے میں, تولنے میں پھر کم نہ کیا کرو. والارض وضعها للانام, اور زمین اس نے اس کو بچھایا کس کے لیے؟ للانام, مخلوق کے لیے. فیہا فاکہۃ, اس میں میوے اور پھل ہیں. والنخل ذات الاکمان, اکمام, اور کھجوروں والے, کھجورے ہیں غلاف والے. والحب, اور دانے. ذو العصف, بھوسے والے. والریحان, اور خوشبو کے پھل, خوشبو والے پھول ہیں. والحب ذو العصف, اور دانے جو بھوسے والے ہیں. والریحان, اور خوشبو کے پھول. بھوسے والے کیا؟ جیسے گندم ہوتی ہے, اس کے اوپر سے آپ کو پتا ہے کہ اس کے اوپر سے بھوسا اترتا ہے, اس کا جو چھلکا ہوتا ہے وہ جانور کھاتے ہیں, تو اس کو بھوسا کہتے ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان, تو تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. خلق الانسان من صلصال, اس نے پیدا کیا انسان کو کھنکھناتی مٹی سے. کل فخار, جیسے پوٹری ہوتی ہے. آپ نے پتا مٹی کے جو برتن ہوتے ہیں, جب مٹی کو سخت, آپ نے مٹی کے برتنوں کو دیکھا ہے, جب وہ سخت کر دیے جاتے ہیں تو کھڑکتے ہیں. بالکل اسی طریقے سے اسی مٹی سے, گارے کی مٹی سے, جسے پہلے بھی پڑھ چکا ہے, بدبوردار مٹی سے, گارے کی جو پکی ہوئی مٹی ہے, اس کے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا. وخلق الجان, اور جنات کو پیدا کیا. من مارج من نار, شعلے مارنے والی آگ سے. فبأي آلاء ربكما تكذبان, تو تم کون سی اپنی نعمتوں کو, تو اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے. رب المشرقین ورب المغربین, وہ مشرقوں کا, دو مشرقوں کا رب ہے, اور رب المغربین, اور اس طریقے سے دو مغربوں کا رب ہے. پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں رب المشارق والمغارب, بہت سے مشرقوں کا رب اور بہت سے مغربوں کا رب. آپ کو پتا ہے اس کی مختلف علماء نے توجیہات بیان کی. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ آبویسلی مشرق ایک نہیں, مشرق کئی بھی ہوتے ہیں. نہ صرف اس کے آسمان کے مشرق ہیں, ہر اللہ تعالیٰ کے مختلف پلانٹس ہیں, اللہ تعالیٰ کی مختلف زمینیں, ہر ایک کے اپنے مشارق ہیں, اپنے مغارب ہیں. اسی طریقے سے اور بھی علماء نے بیان کیا. علماء نے کہا یہ بھی ہے کہ آپ کو پتا ہے زمین جو ہے وہ ہل رہی ہے, یعنی موو کر رہی ہے, روٹیٹ کر رہی ہے, تو اسی طریقے سے اس کا مشرق اور مغرب بدلتا جاتا ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے مشارق اور مغارب کا لفظ استعمال کیا. مشرق ایک اور مغرب ایک نہیں ہے, بلکہ وہ بدلتے رہتے ہیں. فبھی اور بعض علماء نے کہا اس سے مراد سیزنز ہیں, یعنی فلاں سیزن کا مشرق اور فلاں سیزن کا مغرب. مختلف توجیہات ہیں, یعنی مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ایک مشرق نہیں, مشرق اور مغارب بہت زیادہ ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان, تو تمہارے رب, تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. مرج البحرین یلتقیان, اس نے بہائے دو دریا جو ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں.
बैनहुमा बरज़खुन, लेकिन उनके दरमियान फिर भी एक आड़ मौजूद है, ला यबगियान, वो कभी भी उस आड़ को क्रॉस नहीं करते। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब की किन किन नेमतों को तुम दोनों झुठलाओगे, दोनों से मुराद जिन और इंसान। तुम तुकज़्ज़िबान तस्निया का सीगा है। यखरुजु मिनहुमा लुलु वल मरजान, निकलते हैं उन दोनों में से मोती और मरजान। अब मरजान क्या है? ये भी एक पत्थर है, मुख्तलिफ पत्थर है, इसके बारे में उलमा की मुख्तलिफ तस्वीहात हैं। बहरहाल ये भी एक कीमती पत्थर है जो इंसान क़यामत के दिन देखता है, और दुनिया के अंदर भी इंसान देख लेगा। इसके बारे में जन्नत में भी जिक्र आता है, जन्नतों में भी मरजान इंसान देखेगा। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओगे। वलहुल जवारिल मुनशआत, और उसके लिए कश्तियाँ हैं चलने वाली, फिल बहरी समुंदर में, कल आलाम पहाड़ों की तरह। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओगे। कुल्लु मन अलैहा फान, हर चीज़ फना होने वाली है। वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, और आपके रब का चेहरा वो बाकी रहने वाला है जो बड़ा अजमत वाला है और एहसान करने वाला है। अल्लाह के चेहरे का मतलब क्या है? यानी अल्लाह ताला पूरा, इससे मुराद ये नहीं कि सिर्फ अल्लाह का चेहरा बच जाएगा, बाकी नहीं, अल्लाह ताला पूरे बचेंगे। ये अरबी ज़ुबान का उसलूब है कि कहा जाता है कि जैसे जुज बोल के कुल मुराद लिया जाता है। बाज़ औक़ात आप किसी चीज़ का एक हिस्सा बयान कर देते हैं, उससे मुराद आपका पूरी बॉडी पार्ट्स होते हैं, तमाम होते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला के बॉडी पार्ट्स हैं, मुराद सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला पूरे मुराद है, यहाँ पे सिर्फ अल्लाह का चेहरा मुराद नहीं। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओगे। यसअलुहु मन फिस समावाति वल अर्ध, उससे मांगता है जो भी कोई आसमान और ज़मीन में, हर चीज़ जो आसमान और ज़मीन में, वो सब के सब अल्लाह ताला से मांगते हैं, सवाल करते हैं। कुल्लु यौमिन हुवा फी शान, वो हर रोज़ किसी नए काम में लगा होता है। तो इससे पता चला कि अल्लाह ताला जो है, यानी हमारा खुदा, वो पैसिव नहीं है बल्कि एक्टिव है। आप पता है, बकायदा एक जो है वो डीज़म जिसे कहते हैं, एक एक ये एथीस्ट की एक, यानी कुछ लोग जो खुदा के बारे में मुख्तलिफ नज़रियात पाए जाते हैं, उसमें एक नज़रिया ये है कि खुदा ने दुनिया बनाई और उसको छोड़ दिया। अब दुनिया खुद ब खुद चल रही है एक मोटर की तरह, अब जो इंसान, खुदा का इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं। तो इस आयत से उस चीज़ का रद्द होता है। और जैसे पिछली आयत जिसमें अल्लाह ताला की तदबीर का जिक्र आता है कि अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को बना के छोड़ नहीं दिया, बल्कि अल्लाह ताला एक्टिवली हर दिन कोई ना कोई नई नई तदबीर कर रहा होता है। अल्लाह ताला एक एक चीज़ के अंदर उसका हुक्म इन्वॉल्व्ड है, और वह सारी चीज़ों को अपने मुताबिक लेके चल रहा है। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम कौन सी अपनी रब की नेमतों को झुठलाओगे। सनफ़रुगु लकुम अय्युहस सक़लान, अनकरीब हम जल्द फारिग होंगे तुम्हारी तरफ, तुम्हारे लिए। अय्युहस सक़लान, ए जिन और इंसानों। सक़लान कहते हैं ऐसी मखलूक को जो भारी है। भारी से मुराद क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा कसरत में, दुनिया के अंदर हम लोग बहुत ज़्यादा कसरत में, इसीलिए। और अल्लाह ने दुनिया बनाई इंसानों के लिए और जिन्नात के लिए, तो अल्लाह ताला ने इनसे मुराद दिए, ए जिन्नों और इंसानों, अनकरीब हम तुम्हारे लिए फारिग हो जाएंगे। क्या मतलब है? हम तुम्हारी तरफ तवज्जो करेंगे क़यामत के रोज़। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम कौन सी नेमतें अपने रब की झुठलाओगे। या माशरल जिन्न वल इंस, ए जिन्नों और इंसानों के गिरोह, इन इस्तताअतुम अन तनफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ध, अगर तुम इस्तताअत रखते हो कि तुम भाग सको आसमान के किनारों से और ज़मीन के किनारों से, फन फजू, तो भाग के देख लो। ला तनफुदून इल्ला बिसुल्तान, तुम नहीं निकल सकोगे सिवाय गलबे के। यानी अगर अल्लाह ताला इजाज़त देंगे, अल्लाह ताला की इजाज़त होगी, या तुम्हारे पास इतनी ताकत होगी, तुम अल्लाह ताला के जैसी ज़ात के मुखालफत कर सकोगे, तो फिर तुम शायद कर सको, लेकिन इसके अलावा तुम आसमान और ज़मीन के जो किनारों से नहीं निकल सकते। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम कौन कौन सी अपने रब की नेमतों को झुठलाओगे। युरसिलु अलैकुम अश्वाद, अच्छा बाज़ लोगों ने इसके बारे में बड़ी अजीब सी तौजीह की। बाज़ लोग कहते हैं कि असल में मुराद ये है कि आप नहीं निकल सकते आसमान और ज़मीन के किनारों से, अगर अनलेस के आपके पास गलबा हो और आपके पास साइंटिफिक टेक्नोलॉजी हो, उससे मुराद ये लेते हैं। लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है इंसान आसमानों से बाहर नहीं निकल सकता। ज़मीन से तो चलो बाहर निकल गया, लेकिन आसमान से बाहर आप नहीं निकल सकते। युरसलु अलैकुम अश्वाबुन, तुम पर भेज दिया जाएगा एक शोला अगर तुम भागोगे। मिसाल के तौर पर ये इस आयत का बल्कि निगेशन यहाँ पर हो रही है। अल्लाह कहते हैं अगर तुम भागने की कोशिश भी करोगे, तुम्हारे ऊपर एक शोला भेजा जाएगा, मिन नारिन, आग से, वनुहासुन, और धुआं, फला तंतसिरान, तो तुम फिर मुकाबला ना कर सकोगे। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम कौन सी अपनी रब की नेमतों को झुठलाओगे। फ़ैज़न शक्क़तिस समाउ, बस जब फट जाएगा आसमान, फ़कानत वर्दतन कद्दिहान, तो वो फिर सुरख चमड़े की तरह गुलाबी रंग का हो जाएगा। फबी अय्यि आला रब्बिक, रात को लाल सुरख हो जाएगा। हदीस में आयात आगे, कुरान मजीद की आयात आगे भी आएंगी और पहले भी गुजर चुकी है, यानी वो रुई की तरह, जैसे पहले भी कहा, और लाल सुरख जो है इसी तरीके से, यानी रुई की तरह तो पहाड़ होंगे, लाल सुरख हो जाएगा, जिस तरीके से तेल नहीं होता, इसी तरीके से जिस तरीके से सुरख चमड़ा होता है, इस तरीके से रात उसका यानी रेड कलर का आसमान हो जाएगा जब वो फटेगा। फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो फिर कौन कौन सी नेमतें तुम अपने रब की झुठलाओगे। फ़यौमा इज़ ला युसअलु अन ज़म्बिही इंसुन वला जान, फिर उस दिन ना पूछा जाएगा उनके गुनाहों के बारे में
ना इंसानों से और ना जिन्नात से। क्या मतलब है? नहीं पूछा जाएगा, ज़ाहिर है पूछा जाएगा, अल्लाह ताला सारों से पूछेंगे। इससे मुराद ये है कि इंसान के सामने सारे गुनाह और उसकी कम आमाल सारे सामने मौजूद होंगे, ज़रूरत ना होगी, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला उसको दिखाएंगे और अल्लाह कहेंगे इक़रा किताबक कफ़ा बिनफ़सिका अल्यौमा अलैका हसीबा, आज पढ़ो तुम्हारे लिए काफ़ी है, तुम्हारा खुद पढ़ लेना, अपने आप को तुम खुद जज कर सकते हो तुम्हारा क्या मामला है। फ़बी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। युअरफुल मुजरिमून बिसीमाहुम, मुजरिम जो है वो अपनी पेशानी से, अपने चेहरे की शनाख्त से क़यामत के दिन पहचान लिए जाएंगे। तो क़यामत के दिन चेहरे स्याह होंगे, कुछ चेहरे सफ़ेद होंगे, लोगों को पता चल जाएगा ये मुजरिम है और ये अल्लाह ताला का मुकर्रब बंदा। तो क़यामत के दिन कोई ज़्यादा आपको आइडेंटिटी की ज़रूरत नहीं होगी, जानने की ज़रूरत नहीं होगी। फ़युख़ذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ, उनको पकड़ लिया जाएगा पेशानियों से और इसी तरीके से उनके पैरों से, पेशानियों से पकड़ के भी जहन्नुम में फेंका जाएगा, कुछ को कदमों के से पकड़ के उल्टा मुंह करके नीचे फेंका जाएगा अलियाज़ु बिल। फ़बी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम फिर कौन कौन सी अपने रब की नेमतों को झुठलाओगे। हाज़िही जहन्नम, ये जहन्नम, अल्लती युकज़्ज़िबु बिहल मुजरिमून, जिसको मुजरिम झुठलाते थे। युतूफ़ूना बैनहा, वो भागेंगे उसके दरमियान, वबैन हमीमिन आन, और गर्म खोलते हुए पानी के दरमियान। कभी वो जहन्नुम की आग के अजाब से भागेंगे पानी की तरफ, वहाँ पे जाएंगे तो गर्म खोलता हुआ पानी होगा, फिर वहाँ से भाग के इधर जाएंगे तो कभी इधर भाग रहे होंगे कभी उधर भाग रहे होंगे। कभी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओ। वलिमन खाफ़ मकाम रब्बिही, जो अपने रब के सामने खड़े होने से डर गया, क़यामत के दिन उसने अपने रब से, उसके सामने हम में से हर बंदे ने खड़े होना है, वो इस कैफियत से डर गया, उसके लिए अल्लाह कहते दो बागात। आगे अल्लाह मज़ीद दो बागात का जिक्र करेंगे। तो उलमा ने बयान की यहाँ पर मुराद वो वाले बागात हैं, ये ज़रा एग्जीक्यूटिव क्लास है, ये वो लोग होंगे जो अल्लाह ताला के मुकर्रबून, जो अल्लाह ताला के साबिकून अल अव्वलून, जो पहले करने वाले यानी खैर में भरने वाले, जो अल्लाह ताला के मुकर्रब लोग होंगे। बाकी जो दूसरे हैं वो आम मुसलमान, जिनको असहाबुल यमीन आगे सूरतुल वाकिया के अंदर जिक्र होगा, वो हैं, उनके लिए भी बागात होंगे, लेकिन उनके लिए ज़रा कम दर्जे के होंगे। तो इससे मैंने आपको बताया ना कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ क्लासेस बनाई होंगी, ऐसा नहीं है कि हर बंदा सारे जन्नत में एक जैसे इनामात मिलेंगे, ऐसी बात नहीं है, ये तो इंसाफ़ ही नहीं है ना। वो लोग जो शहीद हैं, जो लोग अंबिया हैं, जो सालेहीन हैं, जो सिद्दीकीन हैं, उनका मकाम कुछ और होगा, हमारा, और एक इंसान को फीलिंग रहेगी, चाहत रहेगी कि अल्लाह मुझे उस तरह का मिल जाता तो मैं, तो वो फीलिंग रहनी चाहिए, क्यों रहेगी? ज़ाहिर है जिस बंदे ने दुनिया के अंदर मेहनत नहीं की फिर भी वो, या फिर उसने इतनी मेहनत नहीं की जिस तरह दूसरों ने की है, तो अल्लाह ताला का इंसाफ का तकाजा तो क़यामत के दिन होगा। फ़बी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अल्लाह कहते हैं तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को तुम झुठलाओगे। ज़वाता अफ़नान, वो जो दो बागात होंगे जिनका जिक्र किया, ज़वाता अफ़ना बहुत सी शाखों वाले होंगे, यानी उनके अंदर बहुत सी शाखें होंगे, गने होंगे। फ़बी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओगे। फ़ीहिमा ऐनानि तजरियान, उसमें दो चश्मे होंगे जो जारी चल रहे होंगे, उसमें दो चश्मे होंगे पानी के जो चल रहे होंगे या मशरूबात के। फ़बी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओगे। फ़ी हिमा मिन कुल लिफा के हतिन ज़ौजान, उन दोनों बागों में हर किस्म के मेवे होंगे, फल होंगे दो दो किस्मों के। फ़बी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। मुत्तकीन आला फुरुशिन बताइनुहा मिन इस्तबरक, वो तकिया लगाए हुए होंगे फ़र्शों के ऊपर, बिस्तरों के ऊपर, बताइनुहा मिन इस्तबरक, ऐसे तकिए जिनका बताइन, जिनका अस्तर वो रेशम का होगा। असल में तकिया होता है, एक उसका ज़ाहरी हिस्सा होता है और एक उसका इंटरनल पार्ट होता है, तो अल्लाह ने कहा वो अंदर से इतने नरम होंगे कि उसका अंदर से वो रेशम के होंगे और सोने की धारियां होंगी जिससे वो सिए गए होंगे। तो यानी इससे मुराद ये कि बहुत नरम और नाजुक किस्म के उनके तकिए होंगे। वजन अल जन्नत निदान, और दोनों बागों के मेवे जो हैं, फल होंगे, वो नज़दीक होंगे, करीब होंगे, यानी वो उनके आराम से, उनकी एक्सेस में होंगे, आराम से वो खा पी सके होंगे। कभी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओगे। फ़ीहिन नक़ासिरातुत तर्फ़, उनके अंदर नीचे निगाहें करने वाली बीवियाँ होंगी उनके लिए। लम यस्मिसुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान, जिनको उनसे पहले ना किसी इंसान ने हाथ लगाया होगा ना किसी जिन ने हाथ लगाया होगा। कभी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओ। देखें जन्नतियों की ये हम तीन चार दफ़ा ये पढ़ चुके हैं, हूरों की अल्लाह ने जहाँ पर भी मिसाल दी है ना अक्सर मकामात में कुरान मजीद में, तो उनकी जो सबसे बड़ी सिफ्त बयान की है ना वो ये है हूरुम मक़सूरात, सॉरी क़ासिरातुत तर्फ़, अपनी आँखों को झुकाने वाली। और दूसरी चीज़ लम यतमिथुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान, कि उनको किसी इंसान ने और ना किसी जिन ने पहले टच भी नहीं किया होगा। तो एक इंसान यानी हूर का जो ख़ास मकाम एक ये भी है कि एक तो वो बाहया है, शर्म वाली, और दूसरी चीज़ ये है कि उनका जिस्म, उनने उनकी हिफाजत और पाक बाज जिस्म है उनका, किसी नामर्द ने उसको, किसी यानी गैर ने उसको हाथ नहीं लगाया होगा, ना किसी जिन ने और ना किसी इंसान। और यही दुनिया की औरत के लिए भी एक अहम सबक है
कि एक औरत की सबसे बड़ी खूबसूरती उसकी हया होती है और उसकी पाक दामनी होती है। अल्लाह कहते हैं फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम कौन कौन सी नेमतों की अपने रब की झुटलाओगे। कअन्नहुन्नल याकूत वल मरजान, वो इतनी खूबसूरत होंगी जैसे याकूत होता है हीरा खूबसूरत, वल मरजान और इस तरीके से वो पत्थर एक कीमती पत्थर। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान, एहसान का बदला तो सिर्फ एहसान ही है। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। व मिन दूनिही मा जन्नता, और इनके अलावा भी दो बागात होंगे जो इनसे ज़रा हल्के दर्जे के होंगे। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। मुदहम्मतान, नहायत गहरे सब्ज़ रंग के होंगे। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। फीहिमा ऐनानि नद्दाखतान, उसमें दो जोश मारने वाले दरिया होंगे, चश्मे होंगे। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। फीहिमा फाकिहतुन व नखलुन व रुम्मान, उसमें फल होंगे, खजूर के दरख्त होंगे, अनार के दरख्त होंगे। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। फीहिन्न खैरातुन हिसान, उसमें बहुत अच्छी सीरत वाली खूबसूरत हूरें होंगी। यहाँ पे अल्लाह ने उनकी मजीद मिसाल दी, अच्छी सीरत वाली पाकबाज औरतें, हया वाली और इसी तरीके से खूबसूरत होंगी। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। हूरुम मकसूरातुन फिल खियाम, वो औरतें कैसी होंगी, वो हूरें कैसी होंगी, अल्लाह कहेंगी वो ऐसी होंगी जो खैमे के अंदर पर्दा नशीन होंगी, यानी इन्होंने अपने आप को खैमों के अंदर बंद किया होगा, बिल्कुल अपने आप को कवर और प्रोटेक्ट किया होगा। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, यानी वो खैमे वो होंगे मोती के, हदीस में आता है कि मोती के खैमे होंगे उनके, और मोती के उनके मुख्तलिफ किनारे होंगे और हर किनारे में उनके लिए जन्नतियों के लिए एक एक बीवी होगी जिसके पास वो जाया करेगा। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। लम यतमिथुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान, किसी इंसान और किसी जिन ने उनसे पहले उनको हाथ नहीं लगाया होगा। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। मुत्तकीना, वो तकिया लगाए गए होंगे, तकिया लगाया होगा उन्होंने। अला रफरफिन खुद्रिन व अबकरीन हिसान, सबज़ और खूबसूरत नफीस मसनदों के ऊपर, बड़े बड़े तख्ते होंगे सब्ज़ रंग के और बहुत नफीस और बड़े खूबसूरत बने हुए, उन मसनदों के ऊपर, उन तख्तों के ऊपर वो तकिया लगा के बैठे होंगे। फबी अय्या आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। तबारकस्म रब्बिका दिल जलाल वल इकराम, बहुत बाबरकत नाम है तेरे रब का जो साहिब जलाल है, जो बड़ी जलालत वाला है, अजमत वाला है, वल इकराम और एहसान करने वाला है। आगे मक्की सूरत है, सूरह वाकिया, इसमें भी क़यामत का और ज़िक्र है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सूरतों को बहुत ज़्यादा पढ़ा करते थे और ये बोली सूरतें थी जिनका असर बड़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा पे हुआ करता था। और इसमें चूंकि जन्नत और जहन्नम के बारे में तस्करा है डिटेल में, उनकी नेमतों की और उनकी सज़ाओं के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला। इज़ा वक़ातिल वाक़िया, जब वाक़े हो जाएगी, वाक़े होने वाली यानी क़यामत, लैसा लिवक़ातिहा काज़िबा, उसके वाक़े होने में किसी कोई झूठ नहीं है, यानी किसी को कोई झूठ नहीं है, कोई झूठ नहीं है, कोई उसमें गलत बयानी नहीं है उसके वाक़े होने में। खाफिदतुर राफ़िया, कुछ लोगों को पस्त करने वाली होगी, कुछ लोगों को बुलंद करने वाली होगी। इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जा, जब लर्जने लगेगी, कांपने लगेगी ज़मीन सख्त जलजले से। वबुस्सतिल जिबालु बस्सा, और पहाड़ टूट फूट कर रेजा रेजा हो जाएंगे। फकानत हबा मुम्बस्सा, फिर हो जाएंगे गुबार की शक्ल में जो फैलाई हुई है, उड़ी हुई गुबार की तरह, यानी फिर जो पहाड़ हैं वो उड़ जाएंगे, जो मट्टी जिस तरीके से उड़ती है इस तरीके से फैल के वो उड़ जाएंगे। वकुंतुम अज़वाजन सलासा, और उस दिन तुम तीन गिरोहों में होगे। फअस्हाबुल मैमना मा अस्हाबुल मैमना, तो कुछ लोग होंगे जो दाएं हाथ वाले होंगे, वो क्या दाएं हाथ वाले हैं, अल्लाह कहते हैं क्या उनकी शान होगी। वअस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमा, और कुछ बाएं हाथ वाले होंगे, उनका क्या अफसोस, क्या उनकी हालत होगी। वस्साबिकून अस्साबिकून, और कुछ सबकत ले जाने वाले होंगे, जो आगे बढ़ने वाले, सबकत से मुराद ये हमेशा नेकी के काम में आगे बढ़ने वाले, अल्लाह कहते हैं वो क्या उनकी शान होगी। उलाइकल मुकर्रबून, यही लोग सबसे अल्लाह के करीब होंगे। फी जन्नातिन नईम, ये नेमतों वाले बागात में होंगे। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, पहलों में से बड़ी जमात के होंगे। वकलीलुम मिनल आखिरीन, और पिछलों में से थोड़े होंगे। क्या मतलब है, यानी जो असहाबुल जो साबिकून अल अव्वलून है, जो हमसे पहले गुजरे लोग, ख़ासतौर पे सहाबा और जो शुरू के हमारी उम्मत के लोग हैं, यानी उनकी मेजॉरिटी जो है, यानी क़यामत के दिन जो एग्जीक्यूटिव क्लास में उनकी मेजॉरिटी होगी, हमारी जो है उसमें से माइनॉरिटी होगी। जाहिर है वो लोग अल्लाह ताला के दीन के लिए कुर्बानियाँ देने वाले थे, और आपको पता है ओवरऑल उम्मत के अंदर जवाल आया, पहले जो पहली थर्ड जन फर्स्ट थ्री जनरेशन हैं, दे आर द बेस्ट ऑफ जनरेशन, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो मेजॉरिटी जो है वो एग्जीक्यूटिव क्लास में वही लोग होंगे, मुकर्रबून साबिकून। अला सुर्रिम मौदूना, वो तख्तों पर होंगे, ऐसे तख्तों पर होंगे जो सोने और जवाहरात, यानी गोल्ड और मुख्तलिफ जो इम्पोर्ट, यानी जो
कीमती किस्म के जो हीरे हैं उनके साथ बने हुए होंगे। मुत्तकीन अलैहा मुतकाबिलीन, वो तकिया लगाए होंगे उसके ऊपर और एक दूसरे के आमने सामने बैठे होंगे। यतूफ़ अलैहिम विल्दान मुखल्लदून, उसमें उनके ऊपर फेरा लगाएंगे हमेशा रहने वाले लड़के। क्या लेके? ज़ाहिर है खाने पीने की चीज़ें। भी अकवाबिन, प्यालों के, व अबारिक और सराहियाँ, व कासिम मिन मईन, और प्याले जिसके अंदर साफ़ शराब होगी, मशरूबात होंगे। साफ शराब और प्याले मशरूबात लेके वो मुख्तलिफ बर्तनों के साथ उनके अंदर फेरा लगाएंगे। ला युसद्दऊन अनहा वला युनसिफून, ना उसकी वजह से वो जो मशरूबात पियेंगे उनकी वजह से उनके सर में कोई दर्द होगी और ना उसकी वजह से उनकी अकल में, यानी उनकी अकल ज़ायल होगी। वफाकिहति मिम्मा यतखय्यरून, और फल होंगे उससे जो वो पसंद करेंगे। वलहमि तैरिन मिम्मा यश्तहून, और परिंदों का गोश्त होगा उनके लिए जो वो चाहेंगे। वहूरुन ईन, और बड़ी बड़ी आंखों वाली खूबसूरत बीवियाँ और हूरें होंगी। का अम्साली लुलुल मकनून, ऐसी होंगी जैसे कि छुपा हुआ मोती होता है, इस तरीके से सफ़ेद और खूबसूरत होंगी। जजा अम्मी माकानु यावलून, ये जजा है उनकी जो वो अमल किया करते थे। ला यस्मऊन फ़ीहा लगवन वला तअसीमा, जन्नत के अंदर ना कोई वो फजूल बात बकवास सुनेंगे और ना कोई गुनाह की बात सुनेंगे। इल्ला क़ीलन सलामन सलामा, मगर सिर्फ कहा जाएगा सलाम और सलाम, हर बंदा सलाम और सलामती की बातें कर रहा होगा। वह अस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन, और दाएँ हाथ वाले, क्या उनकी शान है दाएँ हाथ वालों की। फ़ी सिदरिन मखदूद, बेरियों में होंगे ऐसे बेरी के दरख्त, और ऐसे बेरी के दरख्त जिनमें कोई कांटे नहीं होते। वतलहिम मंदूद, और ऐसे केलों के दरख्तों के दरमियान होंगे जो कि एक दूसरे के ऊपर तह बतह चढ़े हुए होंगे, यानी भरे हुए होंगे, लदे होंगे केलों से। वज़िल्लिम ममदूद, और जिनके लंबे लंबे साए होंगे। वमा इम मस्कूब, और पानी होगा वहाँ पे गिरता हुआ, यानी आबशारें होंगी वहाँ पे। वफाकिहतिन कसीरा, और बहुत से फल होंगे। ला मक्तूअतिन वला ममनुआ, ये सारी चीज़ें ना वो ख़त्म होने वाली होंगी और ना कभी इनके ऊपर कोई रोक टोक होगी, बिल्कुल ओपन होगी, हर चीज़ के लिए, हर एक के लिए एक्सेसिबल होगी और ये कभी ना ख़त्म होने वाली होंगी। वफुरुशिन मरफुआ, और इनके लिए बुलंद बिस्तर होंगे, बड़े बड़े खूबसूरत बिस्तर होंगे जिनमें इनकी बीवियाँ होंगी। इन्ना अनशअनाहुन्ना इंशाअ, हमने उन औरतों को पैदा किया है नए सिरे से पैदा करना। अल्लाह ताला कहेंगे इनकी बीवियाँ उनके लिए वहाँ पर मुहैया की जाएंगी, बड़ी खूबसूरत जो अल्लाह ने खास तौर पर इनके लिए पैदा की। फजअलनाहुन्ना अबकारा, हमने उनको बना दिया इनके लिए कमवारी। अबकारा यानी बिकर, ये जो होती है ना बाकिरा जिसे कहते हैं, ऐसी जो कंवारी औरत होती है। उरुबन अतराबा, जो इनके लिए अपने खावनों के लिए बड़ी पसंदीदा होंगी, बड़ी महबूब होंगी उनकी। अतराबा, और उनकी हम उम्र होंगी। लि अस्हाबिल यमीन, यानी उरुबन से मुराद ऐसी औरत होती है जो अपने खावन का दिल जीत लेती है, बड़ी मोहब्बत के साथ रहने वाली। और अतराबा ऐसी जो हम उम्र होती है, यानी उसके इंटरेस्ट और उसके खावन के इंटरेस्ट ऑलमोस्ट सेम होते हैं। लि अस्हाबिल यमीन, दाएँ हाथ वालों के लिए। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, पहलों में से भी बहुत होंगे। वसुल्लतुम मिनल आखिरीन, और बाद में आने वालों में से भी बहुत होंगे। तो जो अस्हाबुल यमीन होंगे, जाहिर है जो एग्जेक्टिव क्लास है उसमें ज़्यादातर सहाबा और पहले तीन जनरेशन के लोग ज़्यादा होंगे, और हम में से भी होंगे कुछ लोग, यानी हमारी बात के लोगों में से भी होंगे लेकिन कम होंगे। लेकिन जो दाएँ हाथ वाले हैं, जो थोड़ा निचला तबका है, जो दूसरा गिरोह है, ये भी जन्नती हैं, इनके अंदर ज़ाहिर है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगी, उनमें से भी ज़्यादा होंगे, हमारे में से भी काफ़ी ज़्यादा लोग होंगे। वह अस्हाबुश शिमाली मा अस्हाबुश शिमाल, और बाएँ हाथ वाले, क्या अफसोस और क्या उनकी हालत होगी बाएँ हाथ वालों की। फ़ी समूमी वहमीम, वो गर्म हवा के अंदर होंगे और खोलते हुए पानी के अंदर होंगे। वज़िल्लिम्मी यहमूम, और धुओं के साए में होंगे, यानी उनके लिए जो साया होगा वो आग का साया होगा। ला बारिदिन वला करीम, ना उसमें कोई, उस साए में कोई ठंडक होगी और ना उसमें कोई आसानी और कोई फरहत होगी। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुतरफ़ीन, बेशक वो दुनिया में इससे पहले क्या करते थे, बड़ी अल्लाह ताला ने उनको नेमतें अता की थी। वकानू युसिर्रून अलल हिंसिल अज़ीम, और वो बड़े बड़े गुनाहों करने वाले थे, यानी बड़े बड़े गुनाह किया करते थे दुनिया के अंदर। वकानू यकूलूना, और वो कहा करते थे, अइज़ा मितना वकुन्ना तुराबन, जब हम मर जाएंगे और मट्टी हो जाएंगे और हड्डियाँ बन जाएंगे। वइज़ामन इन्ना लमबऊथून, तो क्या दोबारा ज़िंदा किया जाएंगे। आबाउनल अव्वलून, क्या हमारे बाप दादा भी पहले, वो भी ज़िंदा किए जाएंगे। कुल इन्नल अव्वलीन वल आखरीन, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दीजिए बेशक तुम भी उठाए जाओगे और तुम्हारे बाद पिछले जो है, तुम्हारे बाद आने वाले वो भी और तुमसे पहले भी। लमजमऊन, सब के सब तुम ज़रूर जमा किए जाओगे। इला मीकात यौम मालूम, एक मुकर्ररा दिन के वक्त पर, क़यामत के दिन। थुम्मा इन्नकुम अय्युहद्दालून अल्मुकद्दिमून, फिर बेशक ए गुमराह लोगो, झुटलाने वालो, लाकिलून मिन शजरिन मिन ज़क्कूम, तुम खाने वाले हो ज़क्कूम के दरख्त से। यानी फिर ए ज़ालिमो और ए गुमराह लोगो और ए झुटलाने वालो, फिर तुम क्या खाने वाले हो, ज़क्कूम के दरख्त से खाने वाले हो जहन्नुम में। फमालिऊन मिनहल बुतून, बस उससे पेट भरना होगा तुम्हारा, तुम उससे पेट भरोगे। फशारिबून अलैहि मिनल हमीम, और उससे पीना होगा गर्म पानी से, गर्म पानी से तुम उसमें पियोगे खोलते हुए पानी से। फशारिबून शुरबल हीम,
पसीना होगा प्यासे ऊंट के पीने की तरह, यानी गर्म गर्म पानी पियेंगे और इस तरह पियेंगे जिस तरीके से एक प्यासा ऊंट गर्म पानी यानी जो पानी पीता है। हीम ऐसे उलमा कहते हैं ऐसा ऊंट होता है जिसको प्यास की बीमारी लग जाए। प्यास की एक बीमारी होती है खासतौर पे ऊंट के ऊपर जिसकी प्यास रुकती नहीं है, और उससे क्या होता है वो पानी पी पी के एक हालत आती है वो मर जाता है बाकायदा, इतना वो पानी पी लेता है। तो बिल्कुल इस तरीके से हीम अल्लाह ने कहा कि जिस तरह प्यासा ऊंट पानी पीता है और बगैर किसी रोक थोक के बस पीता रहता है, इस तरीके से तुम गरम गरम पानी पियोगे। हादा नुज़ुलुहुम, ये उनकी मेहमान नवाजी होगी यौमद्दीन क़यामत के दिन, जिस दिन सज़ा और जजा दी जाएगी। नहनु खलकनाकुम, हमने तुम्हें पैदा किया, फलौला तुसद्दिकून, तो तुमने क्यों नहीं तस्दीक करते, अफरअईतुम मा तुमनून, भला देखो जो तुम नुतफा डालते हो अपनी औरतों के रहम में, अअंतुम तखलुकूनहु, क्या तुम उसे पैदा करते हो, अम नहनुल खालिकून, या हम उसको पैदा करने वाले हैं, नहनु कद्दरना बैनकुमुल मौत, हमने मुकर्रर की तुम्हारे दरमियान मौत को, वमा नहनु बिमस्बूकीन, और नहीं है हम उससे आजिज, अला अन नुबद्दिला अमसालकुम, कि हम तुम्हारी जगह किसी और कौम को बदल दें, हम बिल्कुल आराम से तुम्हारी जगह किसी और को भी ला सकते हैं, वनुंशियकुम फी मा ला तअलमून, और हम पैदा कर दें तुम्हें ऐसी हालत में ऐसी सूरत में जिसको तुम नहीं जानते। अल्लाह कहते हैं हम चाहते तो तुम्हें आराम से रिप्लेस कर दें या तुम्हें एक ऐसी शक्ल व सूरत अता कर दें जो तुम नहीं जानते, तुम्हें जानवर भी अल्लाह बना सकता था, वलकद अलिमतुम नशअतल उला, और यकीनन तुम पहली पैदाइश जान चुके हो, फलौला तदक्करून, तो फिर क्यों नहीं तुम गौर करते, अफरअईतुम मा तहरुथून, भला देखो जो तुम बोते हो ज़मीन में, अअंतुम तज़रऊनहु, क्या तुम उसकी काश्तकारी करते हो, अम नहनु ज़ारिऊन, या उसकी काश्तकारी हम करते हैं, लौ नशाउ, अगर हम चाहें, लजअलनाहु हुतामन, हम उसको रेजा रेजा कर दें, फसल तुम तफक्कहून, फिर तुम हो जो बातें बनाते हुए, इन्ना लमुग्रमून, हम तवान पड़ जाने वाले हैं, यानी हम पर तो अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश आ गई है और नुकसान पाने वाले हैं, बल नहनु महरूमून, बल्कि हम महरूम रह जाने वाले हैं, अफरअईतुमुल मा अल्लज़ी तशरबून, क्या तुमने देखा पानी को जो तुम पीते हो, अअंतुम अनज़लतुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुनज़िरून, क्या तुम हो जो उसको बादलों से उतारने वाले हो या हम उतारने वाले हैं, लौ नशा उजअलनाहु उजाजन, अगर हम चाहें तो हम उसको कड़वा बना दें, फलौला तशकुरून, तो तुम क्यों नहीं शुक्र करते, अफरअईतुम अन्नार अल्लती तूरून, क्या तुम देखते हो आग को जिसको तुम सुलगाते हो, अअंतुम अनशअतुम शजरतहा अम नहनुल मुनशिऊन, क्या तुम हो जिसने उसके दरख्त को पैदा किया जिससे वो आग चलाई जाती है, या हम हैं उसको पैदा करने वाले, नहनु जअलनाहा तज़किरा, हमने बनाया उसको नसीहत, वमताअल लिल मुक़मीन, और मुसाफिरों के लिए एक मनफ़त, यानी एक फ़ायदे की चीज़, अल्लाह कहते हैं ये आग जो है तुम्हारे लिए नसीहत है, तुम्हें डराने वाली भी है, क्योंकि क़यामत के दिन अल्लाह ताला ने इसी आग में इंसानों को फेंकना, और दूसरी चीज़ क्या है, इसके ज़रिए तुम मुसाफिरों को अल्लाह ताला फ़ायदा भी देते हैं, फसब्बिह बिस्म रब्बिकल अज़ीम, बस आप पाकीज़गी बयान कीजिए अपने रब के नाम के साथ, अल अज़ीम जो बड़ा बबरकत और बड़ी अज़मत वाला है, फ़ला उक़सिमु बिमवाक़िअन नुजूम, सो मैं कसम खाता हूँ सितारों के गिरने की जगह की, व इन्नहु लक़समुल्लौ तअलमून अज़ीम, और यकीनन ये एक बहुत बड़ी कसम है अगर तुम गौर करो, इन्नहु लक़ुरआनुन करीम, बेशक ये एक कुरान है जो करीम बड़ा ही मुअज़्ज़ज़ है बड़ा क़दर वाला है, फ़ी किताबिन मकनून, ये एक पोशीदा किताब के अंदर है, एक छुपी हुई किताब के अंदर है, यानी लोहे महफूज के अंदर है, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, इसको नहीं हाथ लगाते लेकिन पाकीज़ा लोग फरिश्ते जो हैं वो इसको हाथ लगाते हैं, तंजीलुम मिन रब्बिल आलमीन, ये उतारा गया है रब्बुल आलमीन की तरफ से, अफ बिहादल हदीस अंतुम मुदहिनून, तो क्या तुम इस बात का इनकार करते हो, व तजअलून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकज़्ज़िबून, और तुम बनाते हो अपना रिज़्क़ अपना वजीफ़ा, अन्नकुम तुकज़्ज़िबून, के तुम झुटलाते हो, यानी तुम्हारा रिज़्क़ तुम्हें इससे इस कुरान मजीद से सिर्फ यही हिस्सा मिला यही नसीब मिला कि तुम इसको झुटलाते हो, फलौला इज़ा बलगतिल हुलकूम, पर क्यों नहीं जब जान हलक को पहुंच जाती है, व अंतुम हीन इज़िन तंज़ुरून, और तुम उस वक्त देख रहे होते हो तक रहे होते हो, व नहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम, हम तुमसे भी ज़्यादा उससे करीब होते हैं, वलाकिन ला तुबसिरून, और लेकिन तुम नहीं देखते, यानी जब इंसान की मौत का वक्त आता है तो उस वक्त उसके घर वाले उसके इकट्ठे होते हैं, अल्लाह कहते हैं हम उस वक्त उनके घर वालों से ज़्यादा उसके करीब होते हैं और हम उसको देख रहे होते हैं, फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन, तो क्यों नहीं अगर तुम खुद मुख्तार होते, तरजिऊनहा इन कुंतुम सादिकीन, तो तुम उस रूह को वापस लौटा लेते अगर तुम सच्चे हो, तुम उसको रूह को वापस लौटा दो, अल्लाह कहते हैं अगर तुम्हें अल्लाह ताला ने इतने इख्तियारात दिए हैं दुनिया के अंदर तो तुम जो तुम्हारी मौत का वक्त आता है तो तुम क्यों नहीं अपनी रूह को वापस लौटा लेते अगर तुम सच्चे हो अपने क्लेम के बारे में, फअम्मा इन काना मिनल मुक़र्रबीन, बस वो लोग जो मुक़र्रबीन में से हैं, फ़रौहुन व रैहान, उनके लिए राहत है और खुशबूदार फूल हैं, व जन्नतु नईम, और इस तरीके से नेमतों के बागात हैं, व अम्मा इनकार मिन अस्हाबिल यमीन, और वो लोग जो हैं दाएं हाथ वालों में से,
फसलामुल्लका, तो सलामती है तुम्हारे लिए, मिन अस्हाबिल यमीन, दाएं हाथ वालों में से। तो अल्लाह ताला ने दाएं हाथ वालों की यहाँ पे उनकी भी तारीफ़ फरमाई, और इसी तरीके से अल्लाह ताला ने इससे पहले मुकर्रबीन जो है उनकी भी तारीफ़ बयान की कि इनके लिए जन्नतों वाले बागात होंगे, और इस तरीके से इनके लिए राहत और खुशबूदार फूल होंगे, और इस तरीके से अस्हाबुल यमीन के लिए अल्लाह की तरफ से बहुत नेमतें, ख़ास तौर पर अल्लाह की तरफ से सलामती होगी। वह अम्मा इनकाना मिनल मुकज्जिबीन अद्दालीन, और रहे वो लोग जो मुकज्जिबीन झुटलाने वालों में से हैं, गुमराह होने वाले में से हैं, फनूज़ुलुम मिन हमीम, ये कौन लोग हैं, ये असहाबुश शिमाल, फनूज़ुलुम मिन हमीम, इनकी मेहमान नवाजी क्या होगी, खोलता हुआ पानी होगा, गर्म पानी होगा, व तस्लियतु जहीम, और उन्हें दोज़ख में डाल दिया जाएगा, उनके लिए दोज़ख होगी जिसमें वो जाएंगे। इन हाज़ा लहुल हक़ुल यकीन, यकीनन ये एक यकीनी बात है, फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तस्बीह बयान कीजिए अपने रब के नाम के साथ, अल अज़ीम, जो बड़ा ही अज़मत वाला है। तो यहाँ पे हम इंशाल्लाह इसको मुकम्मल करते हैं, सूरतुल हदीद से हम इंशाल्लाह कल से आगाज़ करेंगे। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।